نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين تفسير سورة آل عمران مدنی سورة 20 رکوعات 200 آیات ترتیب کے اعتبار سے تیسرے اور نزولی اعتبار سے 89th نمبر پر آنے والی سورت کا نام اس حوالے سے کہ آل عمران کی روداد اس میں سنائی گئی ہے اور اس کے علاوہ دو نام سورہ الکنز اور سورہ الاستغناء بھی ہمیں کچھ مفسرین کے حوالے سے پہنچتے ہیں اگر زمانہ نزول کے حوالے سے دیکھا جائے تو اس میں چار اجزاء نزولی اعتبار سے چار اجزاء اس کے بیان کیے جاتے ہیں پہلے سے لے کے چوتھا رکوع یہ وہ ہے جو غزوہ بدر کے بعد نازل ہوا چوتھے سے لے کے چھواں رکوع یہ وہ ہے جو 9 ہجری میں نجران کے وفد کے آنے کے بعد ان کے سوال کے جواب میں نازل ہوا ساتویں سے بارہواں رکوع غزوہ بدر کے بعد اور تیرہویں سے بیسواں رکوع احد کی روداد کے بعد اس کے تبصرے کے حوالے سے نازل ہوا اس کی فضیلت اگر ہم دیکھیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ مسند احمد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الزہراوین دو چمکنے والی صورتیں انہیں پڑھا کرو کیونکہ یہ قیامت کے دن اس حال میں آئیں گی جیسے دو سائبان بادلوں کے دو جھنڈ اور پرندوں بادلوں کے دو گروہ اور پرندوں کے دو جھنڈ اور یہ پڑھنے والوں پر سایہ کریں گی اور ان کے حق میں سفارش کریں گی اور ویسے حدیث میں آتا ہے کہ قرآن سے بڑھ کے قیامت کے دن کوئی شافی نہیں ہوگا اور حدیث کے الفاظ ہیں کہ قرآن ایسا شافی ہے کہ اس کی سفارش رد نہیں ہوگی اور وہ بھی حدیث دہرائیں کہ فرمایا گیا کہ قیامت کے دن روزہ اور قرآن دونوں سفارش کریں گے روزہ کہے گا میں نے اسے کھانے پینے سے روکے رکھا اور قرآن کہے گا میں نے اسے سونے سے روکے رکھا تو لہٰذا یہ الزہراوین کل الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم نے الزہراوین کی پہلی سورت سورہ البقرہ مکمل کی اور آج الحمدللہ سورہ آل عمران کا سلسلہ اگر مختصراً اس کو کچھ یوں ریلیٹ کروں کہ ہم نے سورہ فاتحہ میں پڑھا کہ بندے نے دعا کی کہ اللہ مجھے صراط مستقیم کی طرف رہنمائی کرنا اور پھر مزید وضاحت ہوئی کہ جو مغضوب ہیں یعنی یہود ان کے رستے اور ضالین یعنی عیسائیوں کے رستے سے پر چلنے سے بچنے والا بنانا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب ذالک الکتاب لا ریب فی ہد للمتقین کہہ کے یہ کتاب تھمائی کاری ہے قرآن کو تو سورہ بقرہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم اور ان کے پیروکاروں کی روداد مغدوب کی رودادیں اور رویے اور سرگرمیاں دکھائیں تاکہ ہم عملی طریقے سے ان کے رویے دیکھ کر اس ان رویوں سے بچنے اور اس انجام سے بچنے میں کامیاب ہو جائیں اور پھر سورہ آل عمران میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ضالین اور عیسائیوں کی روداد کا تذکرہ فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم اللہ دو حروف سے مل کے بنتا ہے ال اور الہ د الہ د واحد الہ اللہ کی تمام صفات جو بہترین حالت میں ہیں وہ وحدانیت کے ساتھ یہ لفظ بیان کرتا ہے تمہارا اللہ کیسا ہے لا الہ الا هو اس جیسا کوئی معبود نہیں اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں لا الہ الا اللہ یہ کیا ہے یہ افضل ذکر ہے یہ افضل ذکر بھی ہے اور کلمہ طیبہ جس کو ادا کرنے کے بعد ایک شخص دائرہ اسلام میں داخل ہوتا ہے یہ اس کا ایک لازم ابتدائی جز بھی ہے کلمہ طیبہ جو 7 حروف پر مشتمل وہ ابتدائی بنیادی کلمہ ہے جو ایک شخص کو دائرہ اسلام میں داخل کرنے کا ذریعہ بنتا ہے یہ 7 حروف پر مشتمل کلمہ کیا اس کی صرف
इसकी जबान से अदायगी फर्क डालती है। आप देखें कि वो शख्स जो कलमा तैयबा पढ़ लेता है उसके पढ़ने और उसके ना पढ़ने में जमीन आसमान का फर्क है। पढ़ने से पहले और पढ़ने के बाद की हालत में जमीन आसमान का फर्क है। पहले वो काफिर था, फिर वो मुस्लिम मोमिन बन जाता है। पहले वो अल्लाह का नापसंदीदा मबगूज था, फिर वो अल्लाह का महबूब और पसंदीदा बन जाता है। उसका अंजाम पहले जहन्नुम था, फिर उसका अंजाम इंशाल्लाह अपनी मेहनत के बाद जन्नत बन जाता है। तो ये जो इतना रेडिकल ट्रांसफॉर्मेशन और ये जो इतना जबरदस्त फर्क रमूदार हुआ, क्या ये सिर्फ जबान की अदायगी से, क्या नोके जबान से ये कलमा सात हरूफ को पुकार देने के बाद? नहीं, there has to be something more than that. सिर्फ जबान से पुकारना नहीं, तो क्या सिर्फ ये कलमा पढ़ने के बाद अपना नाम मोहन सिंह से या ग्रंथ सिंह से अब्दुल्ला रख लेना, या अपना नाम जो है वो जमीला या जैनब रख लेना, और या फिर ये कि वो पहले धोती पहनता था तो मुसलमानों के लिबास पहनने लगेगा, वो खातून थी पहले साड़ी पहनती थी, अपने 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 बालों में तिलक और संधूर लगाती थी, अपनी पेशानी के ऊपर तिलक लगाती थी, बालों में संधूर लगाती थी, वो छोड़ देती है और मुसलमान खवातीन का ड्रेस कोड अपना लेती है, क्या इससे फर्क नुमाया होगा? या वो अपना नाम जो है वो हिंदुओं की और सिखों की वोटर लिस्टों में से निकाल के मुसलमानों की वोटर लिस्टों में शामिल कर देती है? नहीं, सिर्फ इससे नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह बुनियादी तौर पर एक ऐलान है, एक इकरार है, एक वादा है, एक कौलो करार है, जिससे दिल, सोचे, रवैये, अंदाज बदल जाते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह से वादा है कि अल्लाह ये कलमा कह देने के बाद, ये वादा कौलो करार कर लेने के बाद मैं क्या करूंगी, मैं माबूद सिर्फ तुझे मानूंगी, मेरी इबादत चाहे वो जिस्मानी है, रूहानी है, माली इबादत है, एक तो वो होंगी सिर्फ तेरी, और होंगी सिर्फ तेरी रजा और तेरी नाराजगी से बचने के लिए, ये है वो वादा। अल्लाह मैं माबूद सिर्फ तुझे मानूंगी, मेरी इबादत कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कह दो मेरा जीना मेरा मरना लिल्लाहि रब्बिल आलमीन के लिए। तो ये है वो कौलो करार कि मेरी इबादत का महवर और मरकज और मकसद जो है वो सिर्फ और सिर्फ तेरी रजा होगा। और दूसरा ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब ये है कि अल्लाह इस कॉल, इस वादे के बाद मैं बंदगी, मैं अतात, मैं ओबीडियंस सिर्फ तेरी करूंगी, सरे तस्लीम तेरे आगे खम करूंगी, अपने अख्तियारे अमल से दस्तबरदार होके अपनी बागे तुझे थमा दूंगी, तू जिधर खींचेगा मैं उधर फिर जाऊंगी, तू रोकेगा तो मैं रुक जाऊंगी, तू ढील देगा तो मैं चढ़ूंगी और उतरूंगी। ये है ला इलाहा इल्लल्लाह, अपनी ओबीडियंस और अपनी बंदगी का कौलो करार। ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाला गोया ला की तलवार चला के बता देता है, वो कह देता है कि मैंने ला की तलवार चला दी है तेरे अलावा बाकी तमाम ओबीडियंसेस पर। ये कलमा कहने और पुकारने वाला बुनियादी तौर पर क्या करता है, वो कह रहा होता है कि मेरे नफ्स की ख्वाहिशात, आरजुएं और तमन्नाएं, मेरे घर वालों की मर्जियां और उनकी ख्वाहिशात, मेरी बरादरी की रसूमात और तरीके, मेरे माशरे के कवानीन, मेरे मुल्क को जो मिल्लत है उसके कवानीन, अगर वो तेरे अहकामात के मुताबिक है तो फिर सर आंखों पर, फिर तो मैं उनको मानूंगा, लेकिन अगर मेरे नफ्स की ख्वाहिशात, मेरे घर वालों की खुशियां, मेरे माशरे की रसूमात, मेरी बरादरी के तरीके, मेरे मुल्क को मिल्लत के कवानीन, ऐ मेरे इलाज, तेरे अहकामात से क्लैश करते हैं, उनके मनाफी हैं, तो मैं ला की तलवार चला चुकी हूं, मैं ला की तलवार चला चुकी हूं हर बंदगी पर, हर इख्तियार अमल पर। अल्लाह सुभाना ताला हमें हकीकत में इस कलमे के मिसदाक को समझने और उस कौलो करार को अपने मरते दम तक निभाने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह करम फरमाना, मरते वक्त हम सब की जबानों पे जारी फरमा देना ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। अल्लाह फरमा रहा है तुम्हारा माबूद सिर्फ अल्लाह है, वो कैसा है, अल हय्युल कय्यूम। दोहरा लीजिए, मैंने आयतल कुर्सी में भी आपको हदीस बताई थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्मे आजम, अल्लाह का सबसे बड़ा नाम, सिफाती नाम अल्लाह का इस्मे आजम, उसको तीन आयतों में तलाश करो, सूरह बकरा की आयतल कुर्सी, सूरह अल इमरान की आयत नंबर 2, सूरह तौहा की आयत नंबर 111, इन तमाम के खंगाले में अल्फाज क्या है, अल हय्युल कय्यूम। आपने फरमाया कि इसको पुकार के जो दुआ करेगा उसकी दुआ रद्द नहीं होगी। आपकी परेशानी और घबराहट के मौके के वक्त की दुआ क्या है, या हय्यु या कय्यूम बिरहमतिका नस्तगीस।
उसने तुम पर ये किताब नाजिल की है जो हक लेकर आई और उन किताबों की तस्दीक कर रही है जो पहले से आई हुई थी। कुरान पिछली किताबों की तस्दीक करता है, कैसे कि उन पर ईमान की दावत देता है। युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन कबलिका। और फिर कुरान इसके साथ सिर्फ यही नहीं, कुरान की तालीमात, कुरान के अकायद, कुरान के पैगाम, कुरान के अहकामात हलाल और हराम सारे के सारे वही हैं जो पिछली इल्हामी किताबों के। इससे पहले वो इंसानों की हदायत के लिए तौरात और इंजील नाजिल कर चुका था। तौरात क्या है? तौरात वो इल्हामी आसमानी किताब जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल की गई। ये इसको अहदनामा कदीम या ओल्ड टेस्टमेंट भी कहा जाता है और इसकी 34 से 39 किताबें और जुज बताए गए हैं। इसी तरह इंजील वो इल्हामी किताब है जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर वही के अहकाम नाजिल किए गए उन पर मुश्तमिल है। इसे अहद नामाए जदीद या न्यू टेस्टमेंट कहा जाता है और इसके 24 से लेकर 29 जुज मौजूद हैं। और ये याद रखिएगा कि इंजील जो है वो वही के अल्फाज पर मुश्तमिल नहीं है। इंजील सारी के सारी वही के नाजिल होने के बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो खुतबा अपनी कौम को इरशाद फरमाते थे वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के खुतबात पर मुश्तमिल है। अल्लाह सुबहाना ताला ने इन किताबों को कामिल और जामे भी ना बनाया, पूरे अहकाम भी नाजिल नहीं किए गए। सिर्फ कुरान अल्यौमा अकमलतु लकुम दीनुकुम व अतममतु अलैकुम निअमती कह पुकारा गया है। कुरान के अहकामात जामे और मुकम्मल भी हैं और अल्लाह ने पिछली किताबों को उनकी हिफाजत का जिम्मा भी नहीं लिया था, वो तहरीफ का भी शिकार है। इसलिए ईमान तो उन पर होगा लेकिन अताअत कुरान के अहकामात ही की होगी। और फिर अल्लाह ने फरमाया कि तौरात और इंजील के बाद अब उसने क्या किया है? वह अनजल फुरकान, उसने कुरान को यहां फुरकान कहकर पुकारा। फुरकान का मतलब है मुबालिगे की हद तक फर्क करने वाला। किस में? हक व बातिल में, नेकी गुनाह में, जायज ना जायज में, रब पसंद रब ना पसंद में, हदूद व कयूद में, हक व बातिल में फर्क करने वाला बनाया। अब जो लोग अल्लाह के फरामीन को कबूल करने से इनकार कर रहे हैं उनको सख्त सजा मिलेगी। अल्लाह बेपनाह ताकत का मालिक और बुराई का बदला देने वाला है। जमीन और आसमानों की कोई चीज अल्लाह से पोशीदा नहीं, वही तो है जो तुम्हारे माओ के पेट में तुम्हारी सूरतें जैसे चाहता है बनाता है। उस जबरदस्त हिकमत वाले के सिवा कोई खुदा नहीं, वही खुदा है जिसने ये किताब तुम पर नाजिल की है। इस किताब में दो किस्म की आयात हैं। दो किस्म की आयात में से पहली मुहकिमात हैं। मुहकिमात कुरान की वो आयात हैं जिनमें मुहकिम क्लियर कट दो टोक वाज़े अहकामात पर मुश्तमिल हैं, जिसमें अल्लाह सुबहाना ताला ने अकायद की बात की है, ईमानियात की बात की है, नेकी और गुनाह के तसव्वुरात, हलाल और हराम की बातें, हदूदुल्लाह, कुरान के कवानीन बताए गए हैं। ये वो सारी कुरान की आयात जो बिल्कुल मुहकम है, जो बिल्कुल क्लियर कट अहकामात पर मुश्तमिल है, ये मुहकिमात है। अल्लाह ने फरमाया हुन्ना उम्मुल किताब, असल किताब यही है। और दूसरी कौन सी है? मुतशाबिहात। मुतशाबिहात का मादा शुभा से है, शुभा डालने वालियां, जिनको पढ़ने पर उनका मतलब क्लियर कट तरीके से समझ नहीं आता और उनके मायनी, उनके पैगाम जो है वो कुछ मुश्तबे से, वो कुछ कंफ्यूजिंग से, वो कुछ डाउटफुल से और कुछ छुपे और मुभम से रह जाते हैं। मुतशाबिहात जो है उनकी तादाद मुख्तलिफ बताई गई है, कुछ के नजदीक 17 है, कुछ 5 कहते हैं। और अगर मैं आपको मिसालें दूं तो जैसे अल्लाह सुबहान तआला, हमने कल ही आयतुल कुर्सी पढ़ी तो वहां पर अल्फाज वस कुर्सी समावाति वलर्द के, अल्लाह सुबहाना ताला की कुर्सी जो है वो जमीन और आसमान से ज्यादा वसी है। अब अल्लाह की कुर्सी कैसी है, किस चीज की है, कहाँ है, कितनी बड़ी कितनी छोटी, उसका रंग, उसकी शक्ल, उसकी हैयत, उसकी कैफियत, ये सब हमारे लिए क्या है? हम इसको कॉम्प्रिहेंड नहीं कर सकते, अपने फहम और शऊर से इसका इदराक नहीं कर सकते, ये मुतशाबिहात है। इसी तरह अल्लाह कुरान में फरमाता है खलक السماوات والارض في ستة ايام ثم استوى الى السماء, कि जमीन और आसमानों को बनाए और फिर वो आसमान पर मुस्तवी हो गया। और फिर अल्लाह का अर्श कैसा है, कहाँ है, और उस पर अल्लाह के मुतमक्किन होने और मुस्तवी होने की क्या कैफियत, क्या पोजीशन, क्या पोस्चर, क्या एटीट्यूड, ये सब हमारे लिए एक टोटल
अननोन एरिया है, ये मुतशाबिहात। तो अल्लाह ने फरमाया कि जिन लोगों के दिलों में टेढ़ है ना, जैसे अल्लाह ने बताया कि आयात दो किस्म की हैं, तो फिर इन आयात के साथ रिलेट करने वाले जो कुरान के तालिबे इल्म है ना, वो भी सब एक जैसे नहीं होंगे, वो भी दो कैटेगरीज के हैं। पहली कैटेगरी कौन सी है? जिन लोगों के दिलों में टेढ़ है, वो फितने की तलाश में क्या करते हैं, हमेशा मुतशाबे हाथी के पीछे पड़े रहते हैं। इतनी मोहकम, इतनी वाजे अहकामात पर मबनी आयात से कुरान भरा पड़ा है, लेकिन उन हिकमत वाली और उन अहकामात पर मुश्तमिल आयात को छोड़कर मुतशाबिहात जिनके मानी जो है क्लियर नहीं है, उन्हीं के पीछे पड़े रहते हैं। और क्यों पड़े रहते हैं? उनको मानी पहनाने की कोशिश किया करते हैं, हालांकि उनका हकीकी मफहूम अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। तो ये पहला गरोह है जिनके जहन टेढ़े हैं, सोचें टेढ़ी हैं, कुरान में तजस्सुस कुरेद मुतशाबिहात के साथ लगाते हैं और सीधा साधा दो टोक अहकामात का रवैया अपनाना छोड़ देते हैं। ये ज़ेनी टेढ़ वाले और दिल की कजी वाला पहला करो। इसके अलावा दूसरे लोग कौन से हैं? वर्रासिखून फिल इल्म। अल्लाह दूसरे गरों की सिफ्त बता रहे कि वो इल्म में, कुरान और हदीस और दीन के अहकामात के इल्म में वो रासिख हैं। रासिख का मतलब क्या है? कि उनको कुरान और हदीस और दीन और जो शरीयत है उसके अहकामात में रसूख है। दीन और कुरान का इल्म उनके सीनों में गहरा रचा बसा गड़ा हुआ है। अल्लाह हमें इनमें बना दे। अल्लाह हमें कुरान के अहकामात और तालीमात में पुख्ता इल्म और रसूख अता फरमा दे। लेकिन सिर्फ दुआ नहीं, अब आगे देखें कि ये रासिखून इल्म का क्या रवैया है, इनके क्या सरगर्मियां और अंदाज हैं। रासिखून इल्म पता क्या है? वो कहते हैं कि हम उन पर, किन पर? जो मुतशाबिहात हैं, हम उन पर ईमान लाए, ये सब हमारे रब की तरफ से। गोया कुरान में रसूख उस शख्स को मिलता है जो मुतशाबिहात के पीछे कुरेद और टो नहीं करता, तजस्सुस नहीं करता, और फिर कुरान के साथ सीधा सादा रवैया रखता है, उसमें कोई कजी और टेढ़ के बजाय मुहकमात को सुनता है और मानता जाता है। इन्हीं को कुरान में रसूख और रासिखुल इल्म बनते हैं। और अल्लाह फरमाते हैं सच ये है कि किसी चीज से सही सबक तो सिर्फ कौन हासिल करते हैं? उलुल अल्बाब। मैं और आप, हम सब कुरान के अहकामात से सबक भी हासिल करना चाहते हैं और मैं और आप कुरान के इल्म में रसूख और पुख्तगी अपने लिए और अपने अहले खाना के लिए भी चाहते हैं। तो अल्लाह सुबहाना ताला यहाँ पर सयाने और समझदार लोगों की सिफात बता रहे। उलुल अलबाब का मतलब होशमंद कौन है, सयाने कौन है, समझदार कौन है। हमारे माशरे में सयाना कौन? पैमाना बहुत फर्क है। वो जो कहते हैं ना, जिदे करदाने उदे कमले भी सयाने, हमारे घर तो, हमारे माशरे में तो सयाना समझदार वो है ना जिसके पास माल है, कोठी है, जायदाद है, बड़ी सी गाड़ी है, बहुत बड़ा सा दुनियावी तरक्की के महलात है, उसको हम सयाना कहते हैं। बड़ी समझदार है, बड़ा सयाना है, बड़ा प्रोग्रेसिव है, बड़ा एंटरप्राइजिंग है। अल्लाह के यहाँ सयाने होने का पैमाना क्या है? अल्लाह के यहाँ सयाने वो हैं जिनके कुरान के ताल्लुक में कजी नहीं है, टेढ़ नहीं है, क्रुकेडनेस नहीं है अपने ताल्लुक बिल कुरान में, और वो कुरान के साथ सीधा सीधा मुहकमात को समझते हैं। और यही वो सयाने हैं जिनको कुरान के इल्म के अंदर रसूख भी है। अल्लाह के यहाँ सयाने वो हैं जो कुरान के इल्म में रासिख हैं, पुख्ता हैं, सीधे हैं, क्रुकेड नहीं और टेढ़ा रवैया नहीं इख्तियार करते। अल्लाह हमें ऐसा सयाना बना दे। अल्लाह हमें ऐसे उलुल अलबाब की सफ में शामिल फरमा दे। और ये इस आयत से वाज़े तौर पर समझ में आ रहा है कि कुरान में रसूख हासिल करने के लिए, अल्लाह के सयाने बंदों की सफ में शामिल होने के लिए कुरान में रासिख होना जरूरी है, और कुरान में रासिख होने के लिए कुरान के साथ सीधा क्लियर दो टोक रवैया होना जरूरी है। कोई टेढ़ और क्रुकेडनेस होगी तो रासिखुल इल्म नहीं होंगे कुरान। मैं कई दफा कील के गाड़े जाने की मिसाल देती हूँ। आप देखें कि जब हम दीवार के अंदर एक कील ठोंकते हैं तो हम क्या करते हैं? उस कील को बिल्कुल सीधा रखते हैं, एक हाथ से पकड़ते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता जो हथौड़ी या हैमर है उसके साथ जरबे लगाते हैं, और कील जो है वो दीवार में दाखिल जब बहुत उसका हिस्सा हो जाता है तो फिर उसके हम ऊपर कोई वजन वगैरह जो है वो लटका भी लेते हैं और वो वजन उठाने के काबिल भी होता है। लेकिन ऑन द कॉन्ट्ररी, अगर ये कील जो दीवार पर रखा गया, इसको गाड़ने से पहले जरा सा टेढ़ा रखा गया और जरबे लगाई गई, तो बहुत दफा कील दीवार में टेढ़ा दाखिल तो हो जाता है, जरबे लगाने के बाद कुछ हिस्सा उसका, सिरे का हिस्सा दीवार में दाखिल तो हो जाता है, लेकिन ये मेरा और आपका यकीनी मुशाहिदा है कि जब कील दीवार में
टेढ़ा दाखिल होता है उसके ऊपर अगर हम कोई वजन वगैरह लटका देते हैं तो शायद थोड़ी देर तो वो मुतहम्मिल होता है उस वजन को उठाने के लिए, लेकिन थोड़ी देर के बाद वो कील उखड़ के गिर जाता है, चीज भी गिरती है, कील भी गिरता है और दीवार के ऊपर एक बहुत ही बदनुमा सा धब्बा भी रह जाता है। ये है रासिखुल इल्म होने का तरीका। कुरान का ताल्लुक अगर सीधा होगा, उसमें कोई कजी और टेढ़ नहीं होगी, फिर ही कुरान का इल्म दिल में दाखिल होगा और सीधे रवैये के बाद जो कुरान का इल्म दिल में दाखिल होगा वो पुख्ता भी होगा, मजबूत भी होगा, साबित कदमी भी होगी और आमाले सवालिया का वजन भी उठाएगा। लेकिन अगर कुरान के साथ टेढ़ का रवैया हुआ, कजी का रवैया हुआ, अगर कुछ इल्म दिल में दाखिल हो भी गया कुरान पढ़ते सुनते सुनाते वक्त, तो क्या है, ये आमाले सवालिया का वजन उठाने के काबिल नहीं रहेगा। बदअखलाकियों, बदजबानियों के धब्बे उस इल्म के बाद जरूर रवैयों में शामिल रहेंगे। इसीलिए सियानों की दुआ क्या है, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। अल्लाह हम रासिकुल इल्म होना चाहते हैं, तेरे हजूर सियानों की सफ में शामिल होना चाहते हैं, तो अल्लाह जब हम तेरी महफिल में हैं तो क्या करना, अल्लाह हमारे दिलों को टेढ़ और कजी से बचा लेना। कुरान की महफिल में तो हमें हदायत मिलती है, हमारे दिल को टेढ़ा ना कर देना। हमें अपने खजाना फैस से रहमत अता कर, तू फयाज़े हकीकी है। परवरदिगार यकीनन तू सब लोगों को एक रोज जमा करने वाला है जिसके आने में कोई शक नहीं, तू हरगिज अपने वादे से टलने वाला नहीं। जिन लोगों ने कुफर का रवैया अख्तियार किया उन्हें अल्लाह के मुकाबले में ना उनका माल कुछ काम देगा ना औलाद, वो तो दोजख का ईंधन बन के रहे। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी, اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار। दोहरा लीजिए हदीस मुबारका के अल्फाज हैं कि जो शख्स तीन दफा जहन्नुम से निजात की दुआ मांगता है तो फिर जहन्नुम उसके लिए सिफारिश करता, उनका अंजाम वैसा ही होगा जैसे फिरौन के साथियों और उनसे पहले के नाफरमानों का हो चुका है। उन्होंने आयाते इलाही का इनकार किया, नतीजा ये हुआ कि अल्लाह ने उनके गुनाहों पर उन्हें पकड़ लिया और हक ये है कि अल्लाह सख्त सजा देने वाला है। बस जिन लोगों ने तुम्हारी दावत को कबूल करने से इनकार कर दिया उनसे कह दो करीब है वो वक्त जब तुम मगलूब हो जाओगे और जहन्नुम की तरफ हाँक के जाओगे और जहन्नुम बहुत ही बुरा ठिकाना। रब्बना सिर्फ अन्ना अज़ाब जहन्नुम, तुम्हारे लिए उन दो ग्रोहों में एक निशाने इबरत था जो बदर में एक दूसरे से नबुरद आजमा हुए थे। मैंने आपको बताया ना कि पहले से लेकर चौथा जो रकू है ये बदर के बाद नाजिल हुआ, तो उसका तबसरा किया जा रहा है। एक ग्रोह अल्लाह की राह में लड़ रहा था, कौन सा, मुसलमानों का, 313 की मुट्ठी भर जमात, और दूसरा ग्रोह 1000 का मुश्रिकीन मक्का का लश्कर, दूसरा ग्रोह वो काफिर था। देखने वाले बचश्मे सर देख रहे थे कि मोमिन गरो से दो चंद है, मगर नतीजे ने साबित कर दिया अल्लाह अपनी फतह और नुस्से से जिसको चाहता है मदद देता है। किसको देता है, यौमुल फुरकान में 313 का गरो 1000 के इतने बड़े काफिर गरो पर गालिब आ गया था। हक व बातिल की हक्कानियत तो यौमुल फुरकान बदर में वाजे हो गई। दीदा बीना रखने वालों के लिए इसमें बड़ा सबक पोशीदा है। क्या सबक पोशीदा है, कि अल्लाह की मदद फतर और फतह और नुसरत किसके शामिल हाल होती है, जो हक पर जमने वाला, जो बातिल के खिलाफ उठने वाला। اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه। سورة عمران کی آیت نمبر 14 زينا للناس حب الشهوات من النساء حب الشهوات दिल पसंद चीजें, महबूब चीजें, दिल पसंद चीजें, जिनकी शहवत, जिनकी ख्वाहिश, जिनकी डिजायर तुम्हारे दिलों में रची बसी गई है, वो चीजें जो दुनिया की अट्रैक्टिव टेम्पटिंग चीजें हैं, वो जिनका हुसन तुम्हारी निगाहों को अट्रैक्ट करता है, निगाहों को खीरा कर देता है, उनकी लिस्ट है। अल्लाह कहता है कि इनको इंसानों के लिए अल्लाह ने खुबुश शहवात मरगूबात नफ्स चीजें जो हैं वो कौन सी हैं, मिनन निसा टॉप ऑफ द लाइन खवातीन, औरत, औरत का हुसन, औरत का हुसन एक फितना है। वो जो कहा गया ना जन जर
और फिर जमीन, वही है मरगूबात नफ्स और टॉप ऑफ द लाइन जो है वो जन है, वो औरत है। अल्लाह इस खुदादाद हुसन को और इस फितने को अल्लाह हदूद और कयूद में रखने और माशरे में बेहयाई का फितना रोकने में अपना किरदार अदा करने की तौफीक अता फरमा। लोगों के लिए मरगूबात नफ्स में क्या है? अन्निसा, खवातीन, औरतें, औरतों का हुसन, वलबनीना, बेटे, हाँ बेटों की मोहब्बतें, औलादों की मोहब्बतें, ये तो बड़े बड़ों के ईमान खराब कर देती हैं, बड़े बड़ों के कदम डगमगा जाते हैं इस मोहब्बत में आके। और फिर क्या? सोने चांदी के ढेर, दुनिया की रिचेस, वर्ल्डली रिचेस, सोना चांदी, डॉलर, कैशेस, करेंसी, सोने चांदी के ढेर। वल खैल अल मुसव्वमा, निशान ज़्यादा घोड़े, निशान ज़्यादा घोड़े। उस दौर में तो आपको पता है कि अरबों को तो जो अरबी नस्ल के घोड़े द अरबिक स्टैलियंस बहुत मशहूर हैं, इनको बहुत महबूब थे। और वो जो बड़े बड़े मालदार, बड़े बड़े सरदार होते थे जिनके कब्जे में बहुत घोड़े होते थे, वो अपने तकब्बुर और अपने तफाखुर के लिए अपने नाम की, अपनी अलामत की कोई मोहरें बना लेते थे जिनके साथ उनको दाग दिया जाता था, ताकि वो घोड़े जहाँ जहाँ जाएँ और कसीर तादाद में जाएँ तो वो उस मालदार शख्स के माल और उसकी तकबर जो है उसकी उसकी रुदाद लोगों तक पहुंचाए। तो ये निशान ज्यादा घोड़े उस दौर में थे। आज के दौर में निशान ज्यादा घोड़े तो नहीं है, लेकिन निशान ज्यादा सवारियां हैं। आज निशान ज्यादा वो सवारियां हैं, वो BMWs हैं, वो ऑडीज हैं, वो फरारीज हैं, वो क्रूजर्स हैं, वो प्राडोज हैं, उनके बोनोग्राम्स हैं। और फिर क्या है? खेतियां, ये मवेशी और ये खेतियां, अल्लाह ने फरमाया ये बड़ी खुशाइन बना दी गई हैं, मगर ये सब दुनिया के चंद रोजा जिंदगी के सामान है। हकीकत में जो बेहतर ठिकाना है वो तो अल्लाह के पास है। अल्लाह हमें उसका हरीस बना। कहो मैं तुम्हें बताऊं उनसे ज्यादा अच्छी चीज क्या है जो लोग तकवा की रविश इख्तियार करते हैं। अल्लाहुम्मा आती नफ्सी तकवाहा, उनके लिए उनके रब के पास बाग हैं जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, वहाँ उन्हें हमेशा की जिंदगी हासिल होगी, पाकीज़ा बीवियाँ उनकी रफीक होंगी और वो अल्लाह की रजा से सरफराज होंगे। अल्लाह अपने बंदों के रवैये पर गहरी नजर रखता है। वब्बिबनी ली इंदा का बैतन फिल जन्ना, ये वो लोग हैं जो कहते हैं, यहाँ पर अब जन्नतियों की और जन्नत हासिल करने वालों की सिफात बताई गई है कि जन्नत की इस बेहतरीन नेमतों से कौन नवाजा जाएगा। सबसे पहले तो अल्लाह ने फरमा दिया लिल्लज़ीन तक़ाउ, जन्नत में जाने के लिए तकवा, खौफ खुदा, अल्लाह के हजूर खड़े होने, उसके हिसाब किताब, सवाल जवाब, आमाल नामे के खुलने तुलने, पूछ गिछ से जो डरते हैं, बचते हैं, परहेजगारी इख्तियार करते हैं, जन्नत के हसूल के लिए पहली सिफत तो ये। और फिर जन्नत के हसूल के लिए अगली सिफत क्या है कि मुत्तकी क्या करते हैं? उनकी दुआ। अल्लज़ीना, आज के सबक में कुछ दुआएं होंगी जो मैं हाईलाइट करूंगी, ये दुआ लिख लीजिए, जन्नतियों की दुआ है। रब्बना इन्नना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना ज़नूबना वक़िना अज़ाबन्नार। जन्नती वो होंगे और जन्नती जन्नतियों की सिफत ये है कि वो क्या करते हैं? अपने ईमान का ऐलान करते हैं, इकरार करते हैं अपने ईमान का कि अब तो हम ईमान ले आए हैं, अब हाजिर दौरे हाजिर की जिंदगी में तो हम ईमान ले आए, हम अल्लाह को, कुरान को, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मान के उनकी मानने लगे, अब तो ईमान ले आए हैं। अल्लाह पीछे ईमान लाने से पहले तो गुनाह कर चुके हैं, फ़ग़फ़िर लना ज़नूबना, अल्लाह जो पिछले हैं ना उनको बख्श देना, उनको माफ कर देना। और अंदा आइंदा क्यों, यह हम मांग क्यों रहे हैं, हम ईमान क्यों लाए हैं, हम बख्शिश क्यों मांग रहे हैं? क्योंकि आगे हमें किस चीज की फिक्र है? वक़िना अज़ाबन्ना, अल्लाह हमें जहन्नम और आग के अजाब से बचा ले। ये है मोमिन की हाल, उसका माजी और उसका मुस्तकबिल, जो कल भी मैंने आपको सूरह बकरा में बताया। मोमिन का हाल क्या है? आमन्ना, ईमान लाना और उसके बाद अतात करना, मान लेना, अपनी इस्लाह करना, अपनी तस्किया और अपनी तरबियत करना, माजी के गुनाहों की बख्शिश और उससे तायब होके रब के साथ इस्तग़फ़ार को अपनाना, और मुस्तकबिल के लिए अपने दुनिया की फिक्रें नहीं, यहाँ के कारोबारों और धंधों की फिक्रें नहीं, फिक्र आखरत को अपनी गालिब फिक्र बनाना। ये है वो तरीका और ये है वो तरजीहात जो माजी हाल मुस्तकबिल के साथ जन्नतियों की होंगी। और फिर ईमान लाने के बाद जन्नती क्या करते हैं?
राह हक में चलते हैं, फिक्र आखरत से आशना होते हैं, असाबरीन फिर सबर करते हैं, जमे रहते हैं, डटे रहते हैं, राह हक में जो तकलीफें आती हैं उन पर परेशान नहीं होते, परेशान होकर उनको छोड़ नहीं देते, अपने रब की बंदगी को साबित कदमी से उस पर जमे और डटे रहते हैं। असाबरीन कैसे, वस्सादिकीन सच्चे दिल से सच्चे रब के सच्चे अहकामात की अतात करते हैं, कैसे, वलकानतीन मुकम्मल फरमा बरदारी करते हैं, वलमुफिकीन जन्नत के सौदागर हैं, जन्नत के घर के कसूल के लिए अल्लाह से तिजारत करके, मुनफिकीन खर्च करते हैं, और ये सारा काम जो उनका, ये सारी सरगर्मियां जो उनकी हैं उसके बाद, ये तो काम दिन को है ना कि सबर करते हैं, अतात करते हैं, बंदगी करते हैं, खर्च करते हैं, रातें कैसी होती हैं जन्नतियों की, वलमुस्तग़फिरीन बिल असहार सहरी के औकात में इस्तग़फार करते हैं। क्या खूबसूरत मामलात हैं जन्नतियों के, दिन इतने हैपनिंग, दिन में इतनी पॉजिटिव रब पसंद सरगर्मियां, उसके बावजूद भी रातों को सहरी के वक्त इस्तग़फार, और इस हाल सहरी के वक्त में इस्तग़फार क्यों, क्योंकि हदीस ने क्या बताया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना कि रात की आखिरी तिहाई, लास्ट वन थर्ड ऑफ द नाइट में अल्लाह सुबहाना ताला आसमाने दुनिया पर उतरते हैं, अपना हाथ फैलाते हैं और क्या ऐलान करते हैं, ये सब हमारे लिए आसमाने दुनिया पर अल्लाह का उतरना, अल्लाह का हाथ फैलाना हमारे लिए क्या है, सब मुतशाबिकात हैं, हमें इस पर ईमान लाना है। कुल्लु मिन इंदी रब्बिना, कोई कुरेद और तजस्सुस और टो में नहीं जाना, असल में इसकी कुरेद में जाके अगली चीज को खो नहीं देना। अल्लाह सुबहाना ताला अपना हाथ फैलाते हैं और क्या ऐलान फरमाते हैं, अल्लाह ऐलान फरमाता है कोई जो मुझसे मांगे और मैं उसकी हाजत कबूल करूं, है जो कोई दुआ करे और मैं उसकी झोली भर दूं, है कोई जो मुझसे गुनाहों की बख्शिश तलब करे और मैं उसके गुनाह बख्श दूं। और आपने फरमाया कि ये ऐलान अल्लाह सुबहाना ताला फजर की नमाज की आजान तक करते रहते हैं। अल्लाह हमें से फैजयाब होने की तौफीक अता फरमा। इसीलिए मैं कहा करती हूँ कि रमज़ान में तो मुस्तग़फ़िरीन बिल असहार बहुत आसान है, हालात मौजूद हैं, सहरी से पहले ज़रा थोड़ा सा कुछ देर पहले उठ जाइए, तन्हाई है, खामोशी है, तारीकी है, रात का अंधेरा है, अपने माजी के कुछ गुनाहों का इतराफ़ कर लीजिए, झुक जाइए अल्लाह के हजूर सजदा रेज़ होके, गिड़गिड़ा के आंसुओं से वजू कर लीजिए, खिचकियों से झोली फैला के अपने रूठे हुए रब को राज़ी कर लीजिए, अपने माजी के गुनाहों के धब्बों को धोने में इस रमजान में कामयाब हो जाइए। सहरी का वक्त होगा, रहमतों का महीना होगा, सहरी के औकात के कबूलियत दुआ के वक्त होंगे, इंशाल्लाह मेरा रब मेरे आपके हम सब के गुनाह जरूर बख्श देगा। रब इग़फिर वरहम व अंता खैरुर राहिमीन। वो रास्तमाज हैं, फरमा बरदार हैं, खर्च करते हैं और रात की आखिरी घड़ियों में अल्लाह से मगफरत की दुआएं करते हैं। अल्लाह ने खुद गवाही दी है कि उसके सिवा कोई खुदा नहीं, और यही गवाही फरिश्ते और सब अहले इल्म भी देते हैं। वो इंसाफ पर कायम है, उस जबरदस्त हकीम के सिवा फिलवा के कोई खुदा नहीं, और क्या है, इन्नत दीन इंदुल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह के नजदीक जो एक्सेप्टेबल कोड ऑफ लाइफ, एक्सेप्टेबल मोड ऑफ एथिक्स, जिसके मुताबिक तुम जिंदगी गुजार के आओगे तो वो अजर और सवाब का जरिया बनेगा, तुम्हारे नेकियों के आमाल नामे को झुकाने का जरिया बनेगा। वो कौन सा सिस्टम ऑफ लाइफ, वो कौन सा मोड ऑफ एथिक्स और कोड ऑफ लाइफ है, इस्लाम। इस दीन से हटकर जो मुख्तलिफ तरीके इन लोगों ने इख्तियार किए हैं, जिन्हें किताब दी गई थी, उनके इस तर्ज अमल की कोई वजह इसके सवा ना थी कि उन्होंने इल्म आ जाने के बाद आपस में एक दूसरे पर ज्यादती करने के लिए ऐसा किया था, और जो कोई अल्लाह के अहकामात और हदायत की अताअत से इनकार कर देगा अल्लाह को उससे हिसाब लेते कुछ देर नहीं लगती। अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबें यसीरा। अब अगर ये लोग तुमसे झगड़ा करें तो उनसे कह दो, मैंने और मेरे पैरों ने तो अल्लाह के आगे सरे तस्लीम खम कर दिया है, फिर अहले किताब और गैर अहले किताब दोनों से पूछो, क्या तुमने भी उसकी बंदगी और अतात कबूल की, अगर की तो वो राह रास्त पा गए, और अगर इससे मुंह मोड़ा तो तुम पर साफ पैगाम पहुंचा देने के सिवा कोई और जिम्मेदारी नहीं थी, आगे अल्लाह खुद अपने बंदों के मामला देखने वाला है। जो लोग अल्लाह के अहकामात और हदायात को मानने से इनकार करते हैं और उसके पैगंबरों को ना हक
कत्ल करते हैं। सूरह अल इमरान की आयत नंबर 21 में अल्लाह सुभाना ताला ने कुछ लोगों को दर्दनाक अजाब की खुशखबरी सुनाई है। ये कौन से लोग हैं कि जो खुद अल्लाह के अहकामात को मानने से इनकार करते हैं और जो लोग इन तक वो अहकामात पहुंचाते हैं पैगंबर उनको नाहक कत्ल करते हैं और ऐसे लोगों के जानों के दरपे हो जाते हैं जो खिदमत खल्के खुदा में अदल और रास्ते का हुक्म देने के लिए उठते हैं, उनको दर्दनाक सजा की खुशखबरी सुना दो। ये वो लोग हैं, कौन से लोग, जो नबियों को कत्ल करते हैं, नबियों के पैरोकारों में से दायान दीन और मुबल्लिगीन दीन अशात करने वालों को कत्ल करते और सताते हैं। ये वो लोग हैं जिनके आमाल दुनिया और आखिरत दोनों में जाया हो गए और उनका मददगार कोई नहीं होगा। इसी आयत की तशरीह में हदीस मुबारका भी मौजूद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब सवाल किया गया कि अल्लाह सुबहाना ताला के हजूर कयामत में सबसे सख्त अजाब किसको होगा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नबियों को और नबियों के वारिसों को कत्ल करने वालों। अगर अब हम देखें तो नबियों को तो कत्ल किया बनी इसराइल ने, हजरत ज़करिया को, हजरत याहिया को, हजरत यर्मिया को, और वैसे हमें पता है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के कत्ल की साजिशें तो हुई, लेकिन चूंकि अल्लाह सुबहाना ताला ने रसूलों की जिंदगी की हिफाजत का जिम्मा लिया है, उनके पास इल्हामी किताब और नई शरीयत और नया जो है पैगामात भेजे जाते हैं, रसूलों की जिंदगी की हिफाजत का जिम्मा लिया लेकिन नबियों की हिफाजत की जिंदगी की हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ने नहीं लिया, इसलिए कौमों ने नबियों को तो कत्ल किया। अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबियों का सिलसिला तो अब मुनक़िता हो चुका है, लेकिन अब ये हदीस की वही ये आयत और हदीस की वईद किन लोगों के लिए है, जो नबियों के नायब, नबियों के जानशीन और वारिस, वो लोग जो दीन की दावत, उसकी तबलीग, उसकी इशात, उसकी हिफाजत और जिहाद के कामों पर सरगर्म अमल है, जो लोग उनको सताते हैं, उनको पकड़ते हैं, उनको पीटते हैं, उनके खून की, उनके गोश्त की कीमत खाते हैं और अपनी तिजोरियां भरते हैं, उनके जिस्मों को दुश्मनों के हवाले करते हैं, ये उनके लिए वईद बताई जा रही है। आज हम देखते हैं ये हमारे माशे, हमारे मुल्क को, मिल्लत में भी राय जाए, कैसे दीन की दावत देने वाले और मुजाहिदीन इस्लाम को बेच बेच कर अपने स्विस अकाउंट्स जो है उनको भरा जा रहा है। और फिर अगर आप रुदादें देख लें अगर पिछली कुछ तिहाइयों में इख्वानुल मुस्लिमून उसके बानी, इख्वानुल मुस्लिमून मिस्र के जो इख्वान है उनके बानी हसनुल बन्ना को कैसे शहीद किया गया, फिर इसी तरह इख्वान में फी जलाले कुरान के लिखने वाले अगर हम देखें तो उनको कैसे शहीद किया गया, सैयद कुतुब शहीद, इनको कैसे शहीद किया गया, हमास के बानी, हमास की तहरीक के रूहे रवा, उनको कैसे हम देखते हैं कि उनको शेख अहमद यासीन को शहीद किया गया, शेख अहमद यासीन जो हमास की, फलस्तीन की हमास की तहरीक के बानी और रूहे रवा, 90 साल का एक बुजुर्ग मुकम्मल पैरालाइज, पूरे का पूरा जिस्म जो था वो फालिज ज्यादा था, व्हील चेयर के ऊपर थे लेकिन उसके बावजूद भी जिस्म में हरकत नहीं थी लेकिन दिल में ईमान की हरकत थी, हमास की पूरी तहरीक को चला रहे थे और उसके रूखे रवान थे, सड़क पे जाते हैं और ऊपर से हेलीकॉप्टर से बॉम्बिंग होती है और उनको शहीद कर दिया जाता है। अगर वहां की रुदादे देखने के बाद अगर बांग्लादेश में देख लें तो हसीना वाजिद ने कैसे हमारे बांग्लादेश के जमात इस्लामी के भाइयों को, उनको तख्ताएदार पर चढ़ाया जा रहा है, वादे तो मेरे रब के मौजूद हैं। ये सारे का सारा जुल्म और अंधेर नगरी मचाने वालों के लिए अल्लाह फरमा रहे, इनके दुनिया और आखिरत के दोनों अमल जाया हो गए और इनको बदतरीन सजा की खुशखबरी सुना दो। अल्लाह सुबहाना ताला, अल्लाह इन मुजाहिदों की हिफाजत फरमा, इन मुबल्लिगीन इस्लाम की, इन दायान ने दीन की हिफाजत फरमा, और अल्लाह सुबहाना ताला इनके ईमान की, इनके इस्लाम की, इनकी तहरीकों की हिफाजत फरमा। तुमने देखा नहीं जिन लोगों को किताब के इल्म का कुछ हिस्सा मिला है उनका हाल क्या है, उन्हें जब किताबे इलाही की तरफ बुलाया जाता है ताकि वो उनके दरमियान फैसला करे तो उनमें से एक फरीक इससे पहलू तही करता है और इस फैसले की तरफ आने से मुंह फेर जाता है। उनका ये तर्ज अमल इस वजह से है कि वो कहते हैं आतिश दोजख तो हमें मस भी नहीं करेगी। मैंने पीछे बताया था कि यहूद और ईसाइयों का ये गलत तसव्वुर था, और अगर दोजख की सजा हमें मिलेगी तो बस चंद रोज, यहूदी क्या कहते थे, वो जो 40 रोज हमने बछड़ा पूजा
جاتا اس کی سزا ملے گی۔ اللہ نے اس پر تبصرہ فرمایا، یہ ان کے خود ساختہ عقیدوں نے ان کو دین کے معاملے میں بڑی غلط فہمیوں میں ڈال رکھا ہے، مگر کیا بنے گی ان پر جب ہم انہیں اس روز جمع کریں گے جس کا آنا یقینی ہے۔ اس روز ہر شخص کو اس کی کمائی کا پورا پورا بدلہ دے دیا جائے گا اور کسی پر ظلم نہیں ہوگا۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 26 اور آیت نمبر 27 میں ایک بہت خوبصورت دعا ہے، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر۔ کہو اے ملک کے مالک، مالک الملک، تو دے دیتا ہے حکومت، تو دے دیتا ہے خدا اقتدار جسے تو چاہتا ہے۔ اے مالک الملک، اے تمام مالکوں کے مالک، اے تمام حاکموں کے حاکم، حکومتیں، عہدے، اقتدار، ریاستوں کا یہ سب تیرے ہاتھ میں ہے۔ اللہ میری اس مملکت خداداد پر بھی کرم فرما، اللہ ہماری حکومتیں ایسوں کے حوالے کر دے جو قرآن کو پڑھنے پڑھانے والے ہیں۔ اللہ ہماری حکومتیں، ہمارے عہدے، ہمارے اقتدار، نماز قائم کرنے والے، زکوٰۃ کا نظام نافذ کرنے والوں کے حوالے کر دے۔ اے مالک الملک، ہماری اس قوم کی ریاست، اس کی باغ ڈور، اس کی حکومت، عہدے، اقتدار ایسوں کے حوالے کر دے جو قرآن کو اپنا آئین، قرآن کو اپنا دستور، قرآن کو اپنا نظام حکومت بنانے والے ہیں۔ اللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنا کرم فرما، تو جس کو چاہتا ہے حکومت دے دیتا ہے۔ اللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے متحمل، دیندار، امانت دار، سچے حکمران عطا فرما دے۔ اللہ ہمیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے عادل حکمران عطا فرما دے۔ اللہ حضرت عثمان غنی جیسے صاحب ثروت، کشادہ دل اور کشادہ نظروں والے اللہ بہترین حکمران عطا فرما دے۔ اللہ ہمیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ شیر خدا جیسے بہادر، جری، بے خوف، نڈر حکمران عطا فرما دے۔ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ، اللہ تو چھین لیتا ہے حکومتیں جس سے تو چاہتا ہے۔ اللہ ان سے حکومتیں چھین لے جو اس ریاست کی حفاظت کرنے کے قابل نہیں۔ اللہ ان سے حکومتیں چھین لے جو قرآن کو تیرے قرآن کو اپنا آئین نہیں بناتے، تیرے قرآن کو اپنا نظام حکومت نہیں بناتے، تیرے قرآن کے قوانین کو اپنے ملک کا قانون نہیں بناتے، تیری اس سرزمین کے اوپر تیرے دین کی حاکمیت کو قائم نہیں کرتے۔ اللہ چھین لے حکومت ان سے، چین لے حکومت ان سے جو پاکستان کا مطلب کیا لا الہ کا وعدہ جو ہے اس کو پورا نہیں کرتے۔ اللہ چین لے حکومت ان سے جو پاکستان کو اسلامی پاکستان اور پاکستان کو اسلام کا قلعہ نہیں بناتے۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ، اللہ تو معز ہے، عزت ساری کی ساری تیرے ہاتھ میں ہے۔ اللہ تو جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے، اللہ ان کو عزت عطا فرما دے، اللہ ان کو عزتیں عطا فرما، ان کو سربلندیاں عطا فرما، ان کو برکتیں عطا فرما، اللہ ان کو اپنی رحمتوں سے ڈھانپ لے جو تیرے دین کی سربلندی کے لیے جمے ہوئے ہیں۔ اللہ جو تیرے دین کی اشاعت کے لیے، جو تیرے دین کی تبلیغ کے لیے، تیرے قرآن کی تعلیمات کو پھیلانے کے لیے، تیرے قرآن کی تعلیمات کے نفاذ کے لیے، ان کی حفاظت کے لیے اپنے تن من دھن لگاتے ہیں، اپنے اوقات لگاتے ہیں، اللہ ان کو سربلندی عطا فرما، اللہ ان کا محافظ نگران بن جا، اللہ مجاہدین اسلام کو عزتیں عطا فرما، ان مسلمان تحریکوں کی حفاظت فرما، اللہ ان کو ان کی حفاظت اور ان کو عزت عطا فرما۔ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، اللہ تو المعز ہے، تو جسے چاہتا ہے ذلیل کر دیتا ہے۔ اللہ اسلام کے دشمنوں کو ذلیل و رسوا کر دے، اللہ ان کے نام و نشان مٹا دے، اللہ ان کو ذلیل کر جو قرآن کی تعلیمات کا نعوذ باللہ مذاق اڑاتے ہیں، اللہ ان کو ذلیل و رسوا کر دے جو تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو،
उनकी सुन्नतों को डिफेम करने की कोशिशें और साजिशें करते हैं। अल्लाह उनको जलील और रुस्वा कर दे जो इस्लामी रियासतों की सरहदों पे गंदे निगाहों से बढ़ते हैं। अल्लाह उनकी चालों को उन्हीं पर उल्टा दे। अल्लाह उनके ख्वाबों को बर्बाद कर दे, उनकी तारी ताकतों को नेस्तो नाबूद कर दे। अल्लाह उनको जलील और रुस्वा कर दे जो तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलिस्तान को उजाड़ने की कोशिशें करते हैं। बियादकल खैर, अल्लाह तेरे हाथ में सारी खैर। इन्नका अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह तू तो हर चीज पर कादिर है। अल्लाह तू तो हर चीज पर कादिर है। अल्लाह सुभाना ताला मेरे इस बहुत ही महबूब, मेरे प्यारे इस खित्ते पाकिस्तान के हालात बहुत बिगड़ चुके हैं। हम बड़े कमजोर हो गए, हम बड़े मकरूज हो गए, हम गैर मुस्तहकम हो गए, बहरान का शिकार हो गए। दम बम धमाकों से हम उड़ाए गए, हम काटे जा रहे हैं, हम लड़ाए जा रहे हैं, हम बांटे जा रहे हैं। अल्लाह सुभाना ताला तू तो सब कुछ करने पर कादिर है। अल्लाह जिस मौजे से रमजान के महीने में तूने हमें ये खित्ता दे दिया था, अल्लाह जिस मौजे से तूने हमें ये खित्ता दे दिया था, अल्लाह अपनी मदद ले आ। अल्लाह इसका मुहाफिज बन जा। अल्लाह मेरी रियासत का मुहाफिज बन जा, इसका निगरान बन जा। अल्लाह अपनी मदद फरमा, मेरे मुल्क को इस्तेहकाम फरमा, मेरे इस प्यारे खित्ते को हर बहरान से निजात अता फरमा। अल्लाह मेरे मकरूज मुल्क को माशी बहरान से निजात अता फरमा। अल्लाह अपना करम फरमा, अल्लाह अपना करम फरमा। मेरे इस अजीज मुल्क की हिफाजत फरमा। अल्लाह इसकी सरहदों की, इसके राजों की, इसकी जौहरी ताकत की, इसकी मादनियात की, इसके साहिलों की, इसके समुद्रों की, इसके तजारती शाहराहों की हिफाजत फरमा। अल्लाह दुश्मनों की चालों को उन्हीं पे उल्टा दे। अल्लाह मेरे पाकिस्तान को जिस मकसद के लिए बनाया गया था, इसको इस्लाम का किला बना दे। अल्लाह सुभाना ताला हम जो निफाज़े इस्लाम की कोशिशों पे सरगर्म में अमल है, अपनी छोटी छोटी कोशिशें, इसको कबूल फरमा। अल्लाह हमें हमारी जिंदगी में निफाज़े इस्लाम की बहार दिखा दे। तू रात को दिन में परोता वाले आते है, और दिन को रात में जानदार में से बेजान को निकालते और बेजान में से जानदार को। वो तर्ज़ुकु मन यशाउ बिगैर हिसाब, और तू जिसे चाहता है बेहिसाब रिस्क अता फरमाता है। अल्लाह रिस्क की तंगियां दूर फरमा दे। अल्लाह मेरे मुल्क की रिस्क की तंगियां दूर फरमा दे। वसाइल असबाब रिसोर्सेस की कमियां दूर फरमा दे। अल्लाह मेरे मुल्क की रौनकें वापस लौटा दे। मेरे गली कूचों की बहारें हमें वापस लौटा दे। अल्लाह मेरे मुल्क की मसाजिद की वो सफ़े हमें वापस लौटा दे। अल्लाह रमजानुल मुबारक के इस महीने में अपना करम फरमा, हमें इस आफत से, हमें इस तकलीफ से, हमें इस अजाब से बचा ले। अल्लाह इस छोटे अजाब पे हमें पलटने की तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह मेरी कौम को इज्तमाई तौबा, इज्तमाई इस्तगफार करके इस्लाह की तरफ वापस पलटने, अपनी बदहदी को छोड़ के निज़ाम इस्लाम को थामने की तौफीक अता फरमा दे। बहुत ही खूबसूरत से ये दुआ सूरह अल इमरान की आयत नंबर 26 और 27 में, और फिर आगे ऐसा लगता है कि जैसे अल्लाह सुभाना ताला ने हम सब मुसलमानों को एक असूल बता दिया कि सिर्फ दुआएं ना करते रहना, अमली नमूना भी तुम्हारे लिए बहुत लाजिम है कि ये दुआएं करने के साथ साथ क्या करो। ला यत्तखिज़ुल मुमिनून अल काफिरीन औलिया मिन दूनिल मुमिनीन, कि मोमिनों अहले ईमान को छोड़कर काफिरों को अपना रफीक और दोस्त ना बनाओ। यहां पर वलायत का एक तसव्वुर समझाया जा रहा, वलायत का तसव्वुर इन आयात में समझाया जा रहा है। मुख्तसरन आपको अगर वाजे करती चलूं तो इंसानी ताल्लुकात की बुनियादी तौर पर चार किस्में हैं। पहली किस्म जो हमारी रोजमर्रा जिंदगी में सबसे हल्का फुल्का इंसानी ताल्लुक जो है वो मामलात है। मसलन हम अपने घर से निकलते हैं, अपने बच्चे को स्कूल से लेने के लिए जाते हैं, वहां पे गेटकीपर से एक
मामला होता है, फिर साथ बैठी हुई माओ के साथ कुछ मामला होता है जो अपने बच्चों को लेने के लिए आई हैं, हम बाजार में जाते हैं, कपड़े की दुकान पे, सब्जी फल की दुकान पे, वहां पे दुकानदार के साथ कुछ डीलिंग है, ये मामला है। ये हल्का फुल्का सा जो ह्यूमन डीलिंग्स हमारी सोशल लाइफ टू लाइफ डे टू डे लाइफ के अंदर होता है, ये मामला है। इससे जरा और करीबी ताल्लुक जो है वो मदारात है, और मदारात वो है कि जब कोई शख्स हमारे घर ही पहुंचता है तो फिर जाहिर हम मेहमान की मेजबानी हमारे हम पर हक है, और फिर हम उसकी मेहमान नवाजी करते हैं, उसकी मदारत करते हैं, उसकी तवाज़ो करते हैं, तो इस रिलेशनशिप को मदारात कहा जाता है। इसके बाद अगला रिलेशनशिप जो है वो मवासात का है। मवासात का मतलब है कि किसी की खबरगीरी करना, किसी की मदद करना, मुआवनत करना, कोई तकलीफ में है, दुख में है, परेशानी में है, जुल्म का शिकार है, तो उसकी मदद, उसकी आनत, उसकी खबरगीरी और उसकी मुआवनत करना, ये मामलात के मदारात के बाद मवासात है। ये तीन ह्यूमन रिलेशनशिप, और चौथी ह्यूमन रिलेशनशिप जो है उसे मवालात कहा जाता है। वो शख्स जिसके साथ मवालात का ताल्लुक है वो वली है। ये क्लोजेस्ट और सबसे ज्यादा करीबी ताल्लुक है इंसानी ताल्लुकात में से। मवालात और वली के साथ ताल्लुक कैसा है उसके पैमाने अगर आप लिख लीजिए तो आपके लिए बेहतर होगा इसको समझना। वली वो शख्स है और वलायत का ताल्लुक वो ताल्लुक है जिसमें दिली गहरी मोहब्बत, दिल की मोहब्बत दिल में रची बसी गड़ी हुई है, ये वलायत है। और फिर इस मोहब्बत की वजह से राज भेद सीक्रेट्स राजो न्याज बतानत का मामला है, सीक्रेसी सीक्रेट शेयर किए जाते, फिर सीक्रेट शेयर करने के बाद उनसे मशावरत ली जाती है, उनसे मशवरा लिया जाता है, गाइडेंस ली जाती है, रहनुमाई ली जाती है, और फिर चौथे लेवल के साथ उनको कॉपी, उनको फॉलो, उनको आइडियलाइज और ग्लैमराइज किया जाता है। और पांचवें लेवल पर वलायत का रिश्ता वो है कि जब फुर्सत के औकात में एंटरटेनमेंट और अपनी इंजॉयमेंट के तरीके उनके तरीके के अडॉप्ट किए जाते हैं और मिलकर मजा और लुत्फ उठाया जाता है। तो ये वो ताल्लुक जिसमें दिली मोहब्बत है, जिसमें राजो न्याज है, जिसमें मशावरत है, जिसमें कॉपी करना और फॉलो करना है, और फिर उनकी एंटरटेनमेंट के सिस्टम को आपस में शेयर करना है, ये वलायत का ताल्लुक है। अब कुरान और हदीस की रूह से इंसान एक मुसलमान जो है उसके लिए क्या तसव्वुरात हैं और क्या इजाजत और लचक है। ये जो पहले तीन किस्म के रिलेशनशिप्स हैं, मामलात मदारात और मवासात, एक मुसलमान सब के साथ कर सकता है नहीं है, उसे करने हैं। कर सकता का लफ्ज नहीं मैं इस्तेमाल करूंगी, उसे करने हैं। कैसे हुस्ने सलूक और हुस्ने अखलाक और हुस्ने मामलात के साथ ये तीन इनिशियल फॉर्म्स ऑफ ह्यूमन रिलेशनशिप एक मुसलमान को अपने से पराये से दोस्त से दुश्मन से मुसलमान से नॉन मुस्लिम से नमाजी से बेनमाजी से सब के साथ उसको हुस्ने सलूक और हुस्ने अखलाक के साथ मामलात भी रखने हैं, मदारात भी करनी है और उसको मवासात भी करने हैं। मसलन आप देखें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में ये सब कुछ साबित है। अगर आप मदारात में देखें तो हदीस के अल्फाज हैं कि जो शख्स अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान, आखिरत के दिन पर ईमान लाता है उसे चाहिए कि अपने मेहमान की मेहमान नवाजी करे। और फिर अंबिया की सुन्नत है मेहमान नवाजी करना, तो मदारात सबकी की जाएगी। और मवासात इवन नॉन मुस्लिम के साथ, हमें पता चलता है कि जब मक्का की बस्ती के अंदर कहत हुआ था तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना से गल्ला भेजा था, और समामा बिन उसाल ने जब इस्लाम कबूल किया और उसने मक्का वालों के लिए गल्ला बंद किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया समामा बाज आ जाओ, आपने इसको पसंद नहीं किया था। ये मवासात की बेहतरीन मिसाल। लेकिन मामलात के हवाले से, और मैं ये आपको बताऊं कि ये तीन ह्यूमन रिलेशनशिप्स मुसलमान उसने अखलाक और उसने सलूक के साथ सब के साथ इसलिए करेंगे कि एक तो मुसलमानों ने नॉन मुस्लिम्स के साथ भी पढ़ना है, पढ़ाना है, सीखना है, सिखाना है, और फिर बिजनेस है, ट्रेड है, सब कुछ है। अगर ये सब कुछ नहीं होगा तो इल्म में, फन में, हुनर में, कारोबार में, ट्रेड में, बिजनेस में, दुनियावी तरक्की के बहुत से शोबों में मुसलमान बहुत पीछे रह जाएंगे, वो तो कुएं का मेंढक बन के रह जाएंगे। और फिर दूसरी बात यह कि मुसलमान ये तीन डीलिंग्स जब सबके साथ हुस्ने सलूक और अखलाक से करेंगे तो ये एक दावत दीन होगी। मुसलमानों के अखलाक और हुस्ने मामलात और सलूक के साथ लोग इस्लाम से मुतारिफ होंगे और इस्लाम से कायल और माइल होंगे। तो ये तीन ह्यूमन रिलेशनशिप तो मुसलमान सबसे हुस्ने सलूक और मामलात से करेंगे, लेकिन वलायत, दिली दोस्ती और मोहब्बत और कॉपी और फॉलो करना और उनके साथ राज और न्याज शेयर करके उनसे मशावरत लेना, ये मुसलमान
कैसे करेंगे? सबसे पहले हम कुरान में देखेंगे कि अल्लाह कहेगा कि काफिरों से वलायत ना करो, फिर आगे चलेंगे तो अल्लाह सुब्हान व तआला फरमाएगा कि अहले किताब यहूद और ईसाइयों से भी वलायत ना करो, फिर उसके बाद सूरह तौबा में आप पढ़ेंगे कि अल्लाह सुब्हान व तआला फिर वलायत का बहुत ही कड़ा पैमाना बता देगा और अल्लाह सुब्हान व तआला बताएगा कि अगर तुम्हारे अपने बाप और भाई, तुम्हारे अपने रिलेशंस ऑफ किन भी अल्लाह की फरमा बरदारी को अल्लाह की नाफरमानी के ऊपर तरजीह देते हैं कि वो नाफरमानी की हालत को प्रेफर करते हैं, दे प्रेफर टू स्टे इन अल्लाह की नाफरमानी, तो उनके साथ भी अपनी विलायत ना करना। और ये मैं आपको बताती चलूं कि ये ईमान इस्लाम को बचाने के लिए सबसे अहम है, क्योंकि वलायत अगर किसी के साथ होगी तो फिर ईमान को इस्लाम को जो है उस पर खतरा होगा। और ये जो वलायत का तरीका है ये फर्दी फर्दी इंडिविजुअल लेवल पर भी है, यानी एक मुसलमान खातून जैनब जो है वो एन के साथ या मार्गरेट के साथ बाकी तीनों डीलिंग्स करेगी लेकिन वलायत नहीं करेगी। इसी तरह मुसलमान अब्दुल्ला जो है वो जॉन के साथ या जेम्स के साथ वो बाकी तीनों मामलात करेगा लेकिन उसको कॉपी नहीं करेगा, उसको आइडियलाइज नहीं करेगा, उससे मशवरा नहीं देगा, उससे अपने सीक्रेट्स नहीं बताएगा और उसकी एंटरटेनमेंट के तरीकों को अपनी जिंदगी में राइज नहीं करेगा। तो इंडिविजुअल लेवल पर भी और स्टेट लेवल पर भी, एक मुसलमान रियासत नॉन मुस्लिम रियासत, वो हनूद है, यहूद है, नसारा है, क्रिश्चियंस है, ज्यूज है, जो भी है, उनको अपने राज नहीं बताएंगे, उनको कॉपी नहीं करेंगे, उनके साथ मशवरे नहीं लेंगे। जैसे आज पेंटागन से, ओवल ऑफिस से डिक्टेशंस आती हैं, अमेरिका से आती हैं, इंग्लैंड से आती हैं, फ्रांस से आती हैं कि ये करो और हम पपिट्स की तरह उनकी उंगलियों पर नाचते हैं, नहीं, उनसे वलायत नहीं की जाएगी। ये हकूमती सतह से लेके एक फर्द की सतह पर यह वलायत के अहकामात की नफी कर दी गई है। अल्लाह ने फरमाया कि तुम क्या करो, अहले ईमान को छोड़कर काफरों को अपना वली ना बनाओ। जो ऐसा करेगा क्या करेगा, उनको अपना वली बनाएगा तो उसका अल्लाह से कोई ताल्लुक ही नहीं। हाँ ये माफ है कि तुम उनके जुल्म से बचने के लिए बजाहिर ऐसा तर्ज अमल इख्तियार कर जाओ, मगर अल्लाह तुम्हें अपने आप से डराता है और तुम्हें उसी की तरफ पलट के जाना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोगों को खबरदार कर दो, तुम्हारे दिलों में जो कुछ है उसे तुम छुपाओ या जाहिर करो, बहरहाल अल्लाह उसे जानता है। जमीन और आसमानों की कोई चीज उसके इल्म से बाहर नहीं है और उसका इख्तियार हर चीज पर हावी है। वो दिन आने वाला है जब हर नफ्स अपने किए का फल हाजिर पाएगा, खा उसने भलाई की हो या बुराई। उस रोज आदमी ये तमन्ना करेगा कि काश अभी ये दिन उसे बहुत दूर होता। अल्लाह तुम्हें अपने आप से डराता है, वो अपने बंदों का निहायत खैर खा है। सूरह अल इमरान की आयत नंबर 31 में एक बहुत खूबसूरत पैगाम दिया जा रहा है। अल्लाह सुबहाना ताला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक अनाउंसमेंट और डिक्लेरेशन करने का हुक्म दे रहे हैं कि आप इन लोगों से कह दें, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, आप इनको कह दें कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो। हर वो शख्स जो अल्लाह से मोहब्बत का दावा करता है, ऐलान करता है, अल्लाह उससे मुखातिब है। किससे? मुझसे और आपसे मुखातिब है। क्या ख्याल है, अल्लाह से मोहब्बत है? अल्लाह से मोहब्बत है ना, अल्लाह से मोहब्बत का दावा भी करते हैं और उसका इकरार भी करते हैं और हमें अल्हम्दुलिल्लाह उस पर यकीन भी है कि हमें अल्लाह से मोहब्बत है। तो अल्लाह मुझसे और आपसे और हर अल्लाह से मोहब्बत करने वाले से मुखातिब है कि हर वो लोग जो अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, अगर तुम हकीकत में अल्लाह से मोहब्बत करते हो ना, तो क्या करो, फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करो। अगर अल्लाह से मोहब्बत है तो फिर अल्लाह के हबीब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की इत्तबा करो। तुम्हें अल्लाह से मोहब्बत है तो अपने दावे, अल्लाह की मोहब्बत के दावे को सच्चा करने के लिए खाली खाली नोके जबान से दावे ना करो। अगर तुम्हें मोहब्बत है, सच्ची मोहब्बत है, तो फिर अल्लाह के हबीब की सुन्नतों को अपनाओ, अल्लाह के हबीब की सुन्नतों का इत्तबा करो, उनको अपनी जिंदगी में राइज करो। और फिर अल्लाह सुबहान तआला ने इत्तबाए सुन्नत का जो रिवॉर्ड अल्लाह ने देना है वो बता दिया। बड़ा खूबसूरत सा अल्लाह ने वादा बताया कि अगर तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करोगे तो फिर अल्लाह क्या करेगा, युहिब्बुकुमुल्लाह, तुम अल्लाह के हबीब, तुम अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह खाने पीने, शादी ब्याह, खुशियां, अखलाक, मामलात, इबादात उस रंग में रंगने लगोगे तो फिर तुम भी अल्लाह के महबूब बन जाओगे, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करने लगेगा। और फिर और क्या करेगा, फिर वो तुम्हारे कुछ गुनाहों से दरगुजर भी कर देगा, वो बड़ा माफ करने वाला और रहीम है।
उनसे कहो अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत कर लो, फिर अगर वो तुम्हारी दावत कबूल न करें तो यकीनन ये मुमकिन ही नहीं है कि अल्लाह ऐसे लोगों से मोहब्बत करे जो उसकी और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत से इनकार करते हैं। गोया अल्लाह की इताअत को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत के साथ मशरूत कर दिया गया, अल्लाह की मोहब्बत को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इत्तबा के साथ मशरूत कर दिया गया। हदीस के भी तो अल्फाज हैं, आपने फरमाया तो तुम्हें से किसी का ईमान उस वक्त तक पूरा नहीं होता जब तक मैं उसे सबसे ज्यादा महबूब नहीं हो जाता, यहां तक कि उसकी अपनी जान से भी। फिर आपने फरमाया कि तुम में से कोई शख्स उस वक्त उसका ईमान पूरा नहीं होता जब तक उसकी नफ्स उस चीज के ताबे नहीं हो जाती जो मैं देकर भेजा गया। और आपने फरमाया वमन अतौअनी फकद अतौअल्लाह, जिसने मेरी अताअत की उसने अल्लाह की अताअत की। इत्तबाए सुन्नत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का इत्तबा क्या देगा हमें और क्या फायदा मिलेगा हमें। मैं आपको बताऊं कि कई दफा इत्तबाए सुन्नत और सुन्नतों की बात होती है कि ऐसे खाएं, ऐसे पिएं, ऐसे कपड़े पहने, ऐसे कपड़े उतारे, तो बहुत से टेढ़े दिमाग वाले वो जिसे कहते हैं ना वो सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल से लोग, वो कहते हैं पता नहीं ये कुरान पढ़ाने वाले क्या छोटी छोटी बातों के पीछे पड़े रहते हैं और छोटे छोटे इश्यूज, आफ्टर ऑल व्हाट द हेल, क्या फर्क पड़ता है इससे, आफ्टर ऑल क्यों, क्या फर्क पड़ता है इसे कि मैं कुर्ता एक तरह पहनूं, एक तरह उतारूं, मैं एक तरह जूता पहनूं, एक तरह जूता उतारूं, मोजा कौन सा पहले पहनूं, कौन सा पहले उतारूं, इसे क्या फर्क पड़ता है इन छोटी छोटी बातों से। बहुत फर्क पड़ता है। मैं आपको बताऊं सबसे पहली बात तो ये कि जब वो अमल सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक होता है तो वो अमल नेकी बन जाता है, वो अमल सवाब का जरिया बन जाता है। इत्तबाए सुन्नत उस अमल को चार चांद लगा देती है। अरे दिन में सारी रूटीन में हमने खाना भी है, पीना भी है, सोना भी है, जागना भी है, ड्रेसअप भी होना है, अनड्रेस भी होना है, सब कुछ करना है, लेकिन अगर ये रूटीन में अपनी मर्जी के मुताबिक हुआ तो सिर्फ काम होगा, सिर्फ एक्टिविटीज होंगी, लेकिन अगर ये काम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक होगा तो वो अजर और सवाब और नेकी के हसूल का जरिया बन जाएगा। ये सुन्नत का इत्तबा करने के साथ एक मोमिन की सारी जिंदगी सुबह से शाम तक उसके नेकी के हसूल का जरिया बन जाती है। सबसे पहला अजर। और फिर जब वो जिंदगी में यहां ये पता चल रहा है कि जब कोई अमल सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक होता है तो फिर वो अल्लाह का महबूब बन जाता है, वो गुनाहों की बख्शिश का जरिया बन जाता है। और फिर मैं तो कई दफा ये जब कहा करती हूँ कि बच्चों को इन छोटी छोटी सुन्नतों का आदि बना दीजिए, तो वो सबसे बड़ी बात यह कि हम बच्चों को जब सुन्नतों का आदि बनाते हैं तो वो जब छोटी छोटी जिंदगी की सुन्नतों के आदि बन जाते हैं तो फिर उनके लिए इंशाल्लाह अपनी जिंदगी में बड़ी सुन्नतों का की अतात और इत्तबा भी आसान हो जाता। अल्लाह हमें सुन्नतों को सीखने, सिखाने, अपनाने की तौफीक अता फरमाए। अच्छा जनाब, अब आयत नंबर 34 से आगे सूरह अल इमरान का वो कलाम का सिलसिला है जो 9 हिजरी में नाजिल हुआ, 8 हिजरी में फतेह मक्का, उसके बाद 9 हिजरी आमुल वफूद, वफद जौक दर जौक मदीना में इस्लाम की तहकीक और तस्दीक के लिए दाखिल हो रहे हैं। इनमें एक गरोह 9 हिजरी में निजरान की ईसाई रियासत से एक गरोह आता है। निजरान की रियासत ये ईसाइयों की रियासत थी, तकरीबन 73-72 बड़ी बड़ी बस्तियों पर मुश्तमिल थी, बहुत बड़ी आबादी थी, 1,00,000 तो जंगजू मर्द थे इस बस्ती में। इन ईसाइयों के, निजरान के ईसाइयों में से उनके पादरियों का एक गरोह जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल किया कि आपका दीन और आपका जो कुरान है वो हमारे नबी और हमारी नबी की वालदा के बारे में क्या कहता है। तो उनके सवालात के जवाब में ये सूरह अल इमरान की रकू नंबर 4 से लेके 6 तक ये रकू जो है वो नाजिल हुआ और हजरत मरियम और हजरत ईसा अलैहि सलाम की जो हकीकत थी वो अल्लाह सुभान ताला ने उनको बयान की। अल्लाह ने आदम और नूह और आले इब्राहिम और आले इमरान को तमाम दुनिया वालों पर तरजीह देकर चुन लिया। इन्नल्लाहस्तफा, अल्लाह ने चुन लिया। तो यहां से आगे फिर चुने जाने वालों की दास्तान।
चुने जाने वाले लोगों और घरानों और अफराद की दास्तान के अल्लाह किन को चुनता है, क्यों चुनता है, वो क्या करते हैं, वो क्या खाते हैं, वो क्या मांगते हैं, उनके क्या रवैये होते हैं, उनके क्या अंदाज होते हैं कि अल्लाह ने उनको चुन लिया। अल्लाह हमें ये रवैये समझने और अपनाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमें और हमारे अहले खाना को दीन की इरशाद के लिए, दीन की तबलीग और खिदमत के लिए और अल्लाह अपनी रजा और अपनी जन्नत के लिए मुंतखब फरमा ले। अल्लाह ने फरमाया कि मैंने उनको मुंतखब किया था, ये एक सिलसिले के लोग थे जो एक दूसरे की नस्ल से पैदा हुए थे। अल्लाह सब कुछ सुनता और जानता था, यानी वो समी और बसी अलीम था, उसने बगैर वजह के नहीं चुना था। उस समी और अलीम ने क्या सुना और क्या जाना तो चुना। इस कौलत इमरातु इमरान कि जब इमरान की एक औरत कह रही थी, इमरातु इमरान से मुराद कौन है? हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा को इमरातु इमरान कहा गया है। इसकी वजह क्या है? एक तो ये कि हमें पता चलता है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम इमरान था, इस हवाले से उनकी लड़ी में पैदा होने वाली, उस खानदान की लड़ी में पैदा होने वाली औरत को इमरातु इमरान कहकर पुकारा गया है। और कुछ हवालों में यह भी पता चलता है कि हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम इमरान था, तो उस मुनासिबत से उन्हें इमरातु इमरान कहकर पुकारा गया है। इनका असल नाम हमना बिनते फाकूस बताया गया है और उन्हीं की रुदाद यहां पर सुनाई जा रही है। उन्होंने क्या कहा कि मेरे परवरदिगार, मैंने इस बच्चे को जो मेरे पेट में है तेरी नजर करती हूँ। ये क्या रुदात थी? असल में हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा को हमल होता था लेकिन गिर जाता था और पूरे मयाद तक बच्चा पैदा नहीं होता था। बार बार हमल के गिरने की तकलीफ और आजमाइश के बाद उन्होंने इस हमल के होने पर यह अल्लाह से वादा कर लिया कि मैं अपने इस हमल के बच्चे को अल्लाह के काम के लिए वक्फ कर देती हूं। और फिर क्या कहा? मुहर्ररन, मैं उसको आजाद कर देती हूँ। किस चीज के लिए आजाद कर देती हूँ? अपने काम काज, अपनी अपने घराने, अपनी बरादरी, अपने बस्ते और दुनियावी काम काज और जिम्मेदारियों से आजाद करके खालिसतन दीन के लिए वक्फ कर देती हूँ। फतकब्बल मिन्नी, अल्लाह मुझसे कबूल कर ले। इन्नका अंता समीउल अलीम। गोया ये बात फिर दोहरा लीजिए कि नेकी सिर्फ करनी जरूरी नहीं है, नेकियां और भलाइयां करने के बाद उनकी कबूलियत की दुआ भी करनी है और उनकी कबूलियत की फिक्र भी करनी। अल्लाह सुभान व तआला ने इस खातून को और इनके नस्ल को और इनके घराने को क्यों चुना था? हमल होने के बाद उस बच्चे को दीन की अरशाद के लिए, दीन की खिदमत के लिए वक्फ कर देने का अमल, वो अदा मेरे रब को इतनी पसंद आई थी कि अल्लाह ने नस्लों को चुन लिया था। अल्लाह हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। तू सुनने और तू जानने वाला है। फिर जब वो बच्ची उसके यहाँ पैदा हुई तो उसने कहा, मालिक मेरे यहाँ तो लड़की पैदा हो गई है, हालांकि जो कुछ उसने जना था अल्लाह को उसकी खबर थी। असल में ये जो मामला हुआ, इन्होंने पहले हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा ने इरादा किया कि मेरा बच्चा होगा और उसको मैं दीन के लिए आजाद करूंगी और वक्त करूंगी दीन की दावत के लिए, तबलीग के लिए, खिदमत और अरशाद के लिए। दिल में शायद ये ख्वाहिश थी कि बेटा होगा उसको मुजाहिदे और मुहाफिज़े इस्लाम बनाऊंगी, लेकिन जब बेटी हुई तो परेशानी ये हुई कि बेटी कमजोर भी होती है, नाजुक भी होती है, उसकी इस्मत, उसकी आबरू की हिफाजत मुश्किल भी होती है। तो एक हल्का सा तरद्दुद कि बेटा बेटी की तरह तो नहीं होता। खैर, मैंने उसका नाम मरियम रख दिया। मरियम इब्रानी जबान का लफ्ज है और इसका मतलब है खिदमत गुजार। किसकी खिदमत गुजार? अल्लाह के दीन की खिदमत गुजार और अल्लाह के बंदों की खिदमत गुजार। गोया नाम का रखना ही इस बात की अलामत है कि उन्होंने अपनी बेटी को अल्लाह के दीन और अल्लाह के बंदों की खिदमत के लिए जो है वो पेश कर दिया। मोमिनों और मोमिनात की सिफात क्या है? चुने जाने वालों की सिफात ये है कि पहले अपनी महबूब चीजों को अल्लाह के लिए नजर मानते हैं, पेश करते हैं, अल्लाह के यहाँ कबूलियत की दुआएं करते हैं। और फिर मोमिनों और अल्लाह के चुने जाने वाले बंदों की सिफात ये भी है कि वो क्या करते हैं? अपनी नजरों को पूरा करते हैं। खैर, मैंने उसका नाम मरियम रख दिया और मैंने इसको और इसकी आइंदा नस्ल को शैतान मरदूद के फितने से तेरी पनाह में दिया। आयत नंबर 36, इसको भी अंडरलाइन कर लीजिए। वा इन्नी उईज़ुहा
बिका वजुर्रियतिहा मिनश्शैतानिर्रजीम। ये वो दुआ है जो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा ने उनकी वलादत के वक्त मांगी थी कि मैं अपनी इस बेटी को इस वज़ाए हमल से पहले पैदा होने वाली और इनकी नस्लों को शैतान मर्दूद से अल्लाह की पनाह में देती हूँ। तरजीहात देख लीजिए, फिक्र और खौफ के पैमाने देख लीजिए, अल्लाह जिनको चुनता है उनके पैमाने क्या होते हैं, उनके खौफ क्या होते हैं, उनकी तरजीहात क्या होती हैं, अपनी औलाद के लिए अव्वल प्रायोरिटीज क्या होती। ऐसे अल्लाह के हवाले सौंपा और अल्लाह से हिफाजत मांगी तो हदीस के अल्फाज आते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी मौके के हवाले से फरमाया कि जब कोई बच्चा पैदा होता है तो शैतान उसको कचोके लगाता है और फिर वो बच्चा चीखता है और चिल्लाता है, लेकिन शैतान के इस अमल से दो बच्चे महफूज रहे, मरियम अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बवजह उनकी वालिदा की इस दुआ के। तो लिहाजा अगर अपनी औलादों को और अपनी जुरियतों और नस्लों को शैतान की उकसाहटों से बचाना चाहते हैं, उनके वसवसों उसके से बचाना चाहते हैं, तो वज़ाए हमल और डिलीवरी के वक्त ये दुआ पढ़ लीजिए। जिसके खुद ये अभी मरहले हैं वो खुद अपने वज़ाए हमल के मौके पर इन दुआओं को याद रख ले, और फिर वरना अपनी बेटियों को, अपनी बहनों को, अपनी बहुओं को, अपनी हमसाइयों को, अपनी सहेलियों को इस दुआ से मुतारिफ करवा दीजिए। ये बड़ी खूबसूरत दुआ है, ये कुरान की दुआ है और ये दुआ कबूल हुई और इसके असरात हदीस ने उसकी तस्दीक की। और आगे चलने से पहले मैं जरा थोड़ा जाती सा भी अपना करना मामूल है हमारा कुरान की आयात के हवाले से। आज माएं अपने बच्चों के लिए परेशान भी हैं, खौफजदा भी हैं, रोती भी हैं और फिर उनको शैतान के चंगुल से बचाने की कोशिश करती भी हैं, और फिर जब वो शैतान के वसवसों का शिकार होते हैं और माओं की बात नहीं मानते और हिफाजत के जो पूरे पैमाने उनको अपनाते नहीं है, तो फिर माएं खफा भी होती है, नाराज भी होती हैं, ताने भी देती हैं। हाँ, उनके साथ नाराज होने और उनको ताने देने से पहले अपने गिरेबान में तो झांक के देखें, अपने गिरेबान में तो झांक के देखें कि जब उनकी वलादत का वक्त था क्या हमने उनके लिए हिफाजत की ये दुआएं पढ़ी थीं, क्या उस वक्त हमारी जबान से ये कलमात और हमारे दिल की ये तरजीहात थीं। कसूर सिर्फ उनका नहीं है, कसूर हमारा भी है, कसूर हमारी तरजीहात और पैमानों का भी है। तो अब ये समझें कि फिर जादू की छड़ी लगेगी और मोजज़ा होगा और वो बिल्कुल बदल जाएंगे, ऐसा नहीं होगा। अल्लाह सुबहान ताला हमें हिकमत अमली और मोहब्बत के साथ उनको कुरान से जोड़ने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमारी मदद फरमा, अल्लाह हमारी मदद फरमा, हमारी रहनुमाई फरमा, हमारे और हमारी औलादों के दीन ईमान और इस्लाम की हिफाजत फरमा। अब यहां पर हम देखते हैं कि अल्लाह सुबहाना ताला ने इस नस्ल को चुन लिया और कैसे बरगजीदा किया, कैसे इनका जिक्र खैर जारी रखा, क्योंकि एक माँ ने अपनी बेटी को दीन की अशात और तबलीग, अल्लाह के दीन की खिदमत और अल्लाह के बंदों की खिदमत के लिए पेश कर दिया था। बहुत इंपॉर्टेंट और अहम पैगाम होगा आज मेरे और आप सबके लिए नायाद। आज अगर हम देखते हैं तो हमारी खास तौर पे इंटेलिजेंशिया, हमारा जो पढ़ा लिखा तबका है, वो अपनी बेटियों को, इनफैक्ट सारा ही माशरा जो है वो अपनी जवान बेटियों को कुरान की तालीम के साथ, कुरान के इदारों के साथ मंसूब करने और उनके साथ जोड़ने में कुछ खाइफ नजर आते हैं। आज कुरान की महफिलों में भी देख लीजिए, कुरान की क्लासेस में, दौरे कुरान में भी अगर देख लीजिए, तो बुनियादी तौर पर हाजिरी और हाजरीन महफिल जो खवातीन होती है वो 30+ 40+ खवातीन है। यूथ बुनियादी तौर पर नजर नहीं आती, कोर्सेज में लोग अपनी बेटियों को जोड़ने से कुछ खाइफ नजर आते हैं। और मैं आपको बताऊं कि रिजर्वेशंस बुनियादी तौर पर 3 है, 3 रिजर्वेशंस होती हैं। वालिदैन अपनी बेटी को कुरान कोर्स और कुरान की तालीम से जोड़ने में 3 चीजों और फिक्रों का उनके दिलों में शैतान ने डाले हैं। सबसे पहले उनका ख्याल होता है कि अगर कुरान पढ़ने वाले इदारे और कुरान पढ़ाने वालों से जोड़ लिया तो वो पता नहीं कुछ फनेटिक्स ही बन जाएगी, वो कुछ कट्टर सी ऑर्थोडॉक्स ही हो जाएगी, वो कुछ क्वेयर सी बन जाएगी, वो शायद मिसफिट हो जाएगी और हमारे माशरे में और हमारी बरादरी में फिट नहीं करेगी। और दूसरा खौफ ये होता है कि इस तालीम के पीछे लग गई तो दुनियावी तालीम से महरूम हो जाएगी, अच्छा रिश्ता नहीं मिलेगा, अच्छा घर नहीं मिलेगा, अच्छा बर नहीं मिलेगा। और रिश्तेदार भी समझाते या तो बगैर निकाब वाली नॉर्मल स्मार्ट बच्चियों की, पढ़ी लिखी टैलेंटेड बच्चियों के रिश्ते नहीं होते, तेरी बेटी इस लाइन में लग गई तो उसका रिश्ता अच्छा नहीं होगा।
ये खौफ और ये खतरात जो हैं ये रुकावट बन जाते हैं, पांव की जंजीर बन जाते हैं। ये खौफ कि ये अच्छा रिश्ता और अच्छा घर नहीं मिलेगा, अच्छा अच्छा खाता पीता कमाऊ शोहर नहीं मिलेगा, और फिर ये इकोनॉमिक क्राइसिस और माली तंगी का शिकार हो जाएगी, हैंड टू माउथ रह के जिंदगी गुजारेगी। ये रिजर्वेशन है जिसकी वजह से आज हम अपनी बच्चियों को कुरान की तालीम के साथ मंसूब नहीं कर देते। ये रुदात पढ़ लीजिएगा, इस मां ने जब अपनी बच्ची को दीन की खिदमत के लिए पेश कर दिया था तो फिर क्या हुआ था? क्या मिसफिट बन गई थी? क्या क्वेर और ऑड बन गई थी? क्या माली तंगी का शिकार हो गई थी? क्या कोई बेहतरीन कफालत करने वाला नहीं मिला था? पढ़ लीजिए रुदात क्या हुआ। आखिरकार उसके रब ने उस लड़की को बखुशी कबूल कर लिया। अल्लाह हमारी औलादों को भी कबूल कर ले, अल्लाह हमारी औलादों हमारी नस्लों को भी इस काम के लिए कबूल कर ले। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाह हमारी बेटियां हमारी बहुएं हमारी नस्लें अल्लाह इस काम के लिए चुन ले, अपने काम का बना ले, उनको दीन की खिदमत की तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह ने उस लड़की को बखुशी कबूल फरमा लिया और उसे कैसी बच्ची बना के उठाया? उससे बड़ी अच्छी लड़की बना के उठाया। अपने बच्चों को अपनी बेटियों को अपने बेटों को कुरान की तालीम के साथ जोड़ेंगी, कुरान की कुरान के कोर्सेज के साथ जोड़ेंगी तो वो मिसफिट नहीं बनेंगी। अल्लाह उनको अपना फरमा बरदार अपना अतात गुजार अपने दीन का खिदमत गुजार बना के आपका फरमा बरदार अतात गुजार और आपका खिदमत गुजार बना देगा। फिर क्या किया? और जकरिया को उसका सरपरस्त बना दे। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के खालू थे रिश्ते में, और ये नबी भी थे और ये लाओलाद भी थे। अल्लाह ने बेहतरीन रिसोर्सेज और असबाब बना दिए, रिश्तेदार भी हैं लाओलाद भी हैं, इसलिए टूट के मोहब्बत भी करते थे, नबी भी हैं, बेहतरीन तरबियत भी मिली। अल्लाह सरपरस्त बेहतरीन दे देता है, अल्लाह कफालत के बेहतरीन जरिए फराहम कर देगा। और रिस्क इसका क्या हुआ? ज़करिया जब भी उसके पास मेहराब में जाता तो उसके पास कुछ न कुछ खाने पीने का सामान पाता। अकेली हजरत मरियम मकानन शर्किया जो हैकल सुलेमानी का जो मशरकी किनारा था उसमें वो पद्दा करके हिजाब करके वो अकेली बैठ गई थी, वहां पे इबादत करती थी, दीन सीखती सिखाती थी और तन तन्हा वहां पे होती थी, कोई आदमजात नहीं जाता था। हजरत ज़करिया चूंकि कफील बन गए थे तो जब वो खबरगीरी के लिए जाते थे तो वहां पे कुछ फल पाते थे और बेमौसमी फल थे। ये किसके फल थे? अल्लाह सुबहाना ताला जन्नत के फल इनके लिए भेजते थे। फल पाते थे, वो पूछते थे मरियम ये तेरे पास कहाँ से आया? वो जवाब देती थी अल्लाह के पास से आया है, अल्लाह जिसे चाहता है बेहिसाब दे देता है। अपनी बेटियों को अपनी बच्चियों को अपनी बहुओं को अपनी नस्लों को कुरान की तालीम से जोड़ेंगी तो रिस्क की तंगी का शिकार मेरा रब नहीं करेगा। राजिक वो है, राजिक वो है, रिस्क की कुंजियां उसके पास है, वो जिसे चाहता है बेहिसाब देता है। ये ख्याल देकर ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अपने रब को पुकारा। हज़रत ज़करिया बूढ़े थे और उनके बाल सफेद हो चुके थे, बीवी उनकी बांझ थी और इस बुढ़ापे में औलाद से महरूम थे। लेकिन बस जब ये कैफियत देखी कि हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा के हमल गिरते थे, उन्होंने दुआ की थी और नजर मानी थी तो अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल करके उनको औलाद दे दी थी, और फिर औलाद भी ऐसी नेक सवाले इबादत गुजार बेटी, इस बच्ची इबादत गुजार को देखने के बाद, उस हमल के गिरने के बाद, एक औलाद के होने के मौजे को देखने के बाद, और फिर सबसे बढ़ के हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के पास वो मौजाना फल देखने के बाद हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम का ईमान और तवक्कुल बढ़ गया। और फिर वहीं पे उन्होंने दुआ की, सूरह आल इमरान की आयत नंबर 38, बहुत खूबसूरत दुआ है, इसको अंडरलाइन भी कर लीजिए, हाईलाइट भी कर लीजिए। हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने दुआ की, रब्बी हबली मिल्लतुन का ज़ुर्रियतन तय्यिबतन इन्नका समीउद दुआ। ए मेरे रब, ए मेरे रब, अपनी कुदरत से मुझे नेक औलाद अता फरमा, तू ही दुआ को सुनने वाला है। याद रखिएगा ये दुआ हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने उसी जगह खड़े होकर उसी मकाम पर खड़े होकर पूरे ईमान और तवक्कुल से जब दुआ की थी तो ये दुआ किस शान से कबूल हुई?
فنادت الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب, جواب میں فرشتوں نے جواب دی جب وہ محراب میں کھڑا نماز پڑھ رہا تھا کہ اللہ تجھے یحییٰ کی خوشخبری دیتا ہے, وہ اللہ کی طرف سے ایک فرمان کی تصدیق. کون سا فرمان؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تصدیق کرنے والا بن کر آئے گا, اس میں سرداری اور بزرگی کی شان ہوگی, کمال درجے کا ضابط ہوگا, نبوت سے سرفراز ہوگا اور صالحین میں شمار کیا جائے گا. سبحان اللہ, دعا قبول ہوئی اور کس شان سے قبول ہوئی, جہاں کھڑے ہو کر دعا کی گئی تھی وہیں پہ قبولیت دعا ہوئی. صرف دعا قبول نہیں ہوئی, قبولیت دعا کی خبر دینے کے لیے فرشتہ آیا. صرف یہ بھی نہیں کہا کہ دعا قبول ہوئی, اللہ نے بیٹے کی خوشخبری دی, اللہ نے بیٹے کا نام یحییٰ بتایا, وہ نام تجویز کیا جو اس سے پہلے کسی کا نہیں تھا, اور پھر ان کی نبوت کی خوشخبری دی, ان کی صالحیت, ان کی فرما برداری کی خوشخبری دی. واہ کس شان سے دعا قبول ہوئی. سب سے پہلے تو یہ اصول واضح طور پر راسخ کر لیجئے کہ میرا رب دعائیں سنتا ہے, میرا رب خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا. ان ربکم حی کریم فاستحی, تمہارا رب حیا والا ہے, اسے خالی ہاتھ لوٹاتے حیا آتی ہے. اللہ دعائیں قبول کرتا ہے, دعائیں سنتا ہے, اور پھر نبیوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. قرآنی اور مسنون دعاؤں کو اپنی زندگی میں شامل کر لیجئے. کیوں شامل کر لیجئے؟ قرآنی اور مسنون دعائیں جب پڑھیں گے تو ان کی ادائیگی پر سنت کے اتباع کا اجر ہوگا, قرآن کی تلاوت کا اجر ہوگا. اور پھر یہ دعائیں کس کی ہیں؟ یہ تو انبیاء علیہ السلام کی دعائیں ہیں, یہ تو عرش الہی تک پہنچ چکی تھی, اور یہ تو ان کے لیے تو آسمان کے دروازے کھل چکے ہیں, یہ تو مستجاب اور ٹرائیڈ دعائیں ہیں. تو ٹرائیڈ دعائیں کریں, اور یہ دعائیں اس لیے بھی اپنی زندگی میں کیا کریں, یہ جامع ہے, یہ مکمل ہے, یہ پرفیکٹ ہے. میں اور آپ دعائیں کرتے تو نہ کسی ادھوری سی, نہ مکمل سی, ٹوٹی پھوٹی سی دعا کرتے. آدھی مانگتے ہیں, وہ ملتی ہے تو پتہ چلتا ہے دوسری تو رہ ہی گئی تھی. یہ جامع اور کامل دعائیں, اور اس لیے بھی کریں کہ اگر دعا مانگنے کا طریقہ اور ادب اور سلیقہ سیکھنا چاہتے ہیں تو ان سے بہتر نہیں ہو سکتا. تو لہٰذا قرآنی اور مسنون دعاؤں کو اپنی زندگی میں شامل کر لیجیے. اب جو اصل اصول ملتا ہے, حضرت زکریہ علیہ السلام کی یہ دعا قبول کیوں ہوئی تھی؟ قبولیت دعا کا نسخہ سمجھ لیجئے گا, اس دعا کی قبولیت کے شان سے قبولیت دعا کا نسخہ سمجھیے گا. یہ دعا اس شان میں قبول اس لیے ہوئی تھی, ہم نے سورہ مریم میں پڑھے, اور آپ آگے اگر جا کے دیکھیں تو حضرت زکریہ نے جب دعا کی تھی تو انہوں نے فرمایا تھا, وَلَمَّقُمْ بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيَا, اللہ میں تجھ سے دعا مانگ کے کبھی نامراد ہوا ہی نہیں. اِنَّ رَبِّ لَسَمِيعُ الدُّعَا, کا جب یقین سے بندہ مانگتا ہے, وسوخ سے مانگتا ہے, توکل سے مانگتا ہے, ضد سے مانگتا ہے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ پر ایمان سے مانگتا ہے کہ وہ دعائیں سننے پر قادر ہے, وہ میری جھولی ضرور بھرے گا, توکل سے اور غفلت والے دل سے نہیں, ہوش سے جوش سے دعا مانگی جاتی ہے تو وہ قبول ہوتی. اور پھر میں آپ کو بتاؤں کہ یہ دعا کب کب مانگی جا سکتی ہے. یہ دعا مانگیں کسی کو اپنے لیے اولاد کی خواہش ہے, بانج ہیں, بیٹے چاہتے ہیں, بیٹیاں چاہتے ہیں, بانج ہیں, بانجپن کو دور کرنے کے لیے دعا اپنی نماز میں شامل کر لیجیے. پھر اپنے بچوں کی اولادیں چاہتے ہیں, کیونکہ صرف یہ اولاد نہیں ہے, یہ ذریت کی دعا ہے. اپنے بیٹوں کی اولاد چاہتے ہیں, اپنی بیٹیوں کے لیے اولاد چاہتے ہیں, اپنی ذریت چاہتے ہیں, تو یہ دعا مانگیں. تیسری بات, اگر اللہ نے اولاد دی ہے, ان کی صالحیت چاہتے ہیں, ان کو نیک بنانا چاہتے ہیں, تو بھی یہ دعا مانگی جا سکتی ہے. اور چوتھی, اپنی بیٹوں کے لیے نیک طیب صالح رشتے چاہتے ہیں, کیونکہ داماد بھی گویا اولاد ہی ہوتی ہے, بہو بھی گویا اولاد ہی ہوتی ہے, تو گویا اپنے بچوں کے لیے نیک اور صالح رشتے چاہتے ہیں. تو یہ چار حاجتیں ہیں جس کے لیے اس دعا کو اپنی نماز میں شامل کر لیجئے. اپنے تشخد میں ربی جعلنی کی دعا پڑھتی ہیں, ربنا آتنا کی دعا پڑھتی ہیں, سلام پھیرنے سے پہلے ان حاجتوں کے لیے اس دعا کو اپنی دعا میں شامل کر لیجئے. حضرت زکریہ علیہ السلام نے اس کے بعد جب یہ خوشخبری سنی تو ایمان ہمیشہ ایک جیسا تو نہیں رہتا. زکریہ علیہ السلام نے کہا, پروردگار بھلا میرے ہاں لڑکا کہاں سے ہوگا, میں تو بہت بوڑھا ہو چکا ہوں, میری بیوی بھی بانجھ ہے. جواب ہے, ایسا ہی ہوگا, اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے. عرض کیا, مالی پھر کوئی نشانی میرے لیے مقرر کر دے. کہا, نشانی یہ کہ تم 3 دن لوگوں کے ساتھ بات نہیں کرو گے یا کر سکو گے, اس دوران میں اپنے رب کو بہت یاد کرنا اور صبح و شام اس کی تسبیح کرتے رہ. تو یا جو نشانی حضرت زکریہ علیہ السلام کے لیے اس
बच्चे के होने और वलादत के लिए बनाई गई, वो एक मतलब तो ये था कि अल्लाह सुभान तआला के हुक्म से ज़बान बंदी हो जाएगी, और अल्लाह ने फरमाया कि जब ज़बान बंदी हो जाए उस वक़्त भी खुद इशारे से अपनी कौम को भी कहना और खुद भी अल्लाह की तस्बीह करना, गोया नेमतों के मिलने पर क्या करना है, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फिर, कसरत से अल्लाह की तस्बीह करना नेमत का शुक्र करने का तरीका है। और दूसरी बात यह कि जब अल्लाह ने फरमाया कि क्या है कि तुम्हारी जब इस नेमत तुम्हें मिलेगी और हमल जब होगा तो फिर उसमें क्या करना, खामोश रहना और चुप का रोजा रखना, गोया नेमतों के अमली शुक्र का तरीका क्या है कि किसी ना किसी शक्ल में इबादत करके अल्लाह की अमली शुक्र उस नेमत का किया जाए। रब्बी आईनी अला जिक्र का व शुक्र का व हुस्न इबादत। हाँ जी, चौथा रकू मुकम्मल हुआ, अब हम पांचवा रकू जो है वो करते हैं। सूरह अल इमरान के पांचवें रकू में हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की रुदाद आगे शुरू होती है, आयत नंबर 42 में अल्लाह फरमाते हैं, फिर वो वक्त आया जब मरियम अलैहिस्सलाम से फरिश्तों ने आकर कहा, ए मरियम अल्लाह ने तुझे चुन लिया, इन्नल्लाह अस्तफा की, अल्लाह ने तुझे चुन लिया और चुन के क्या किया, वह तोहरा की और तुझे पाकिजा कर दिया, वस्तफा की अला निसाइल आलमीन और तुझे तमाम दुनिया की औरतों पर तरजीह दे दी। ये जो कहा जा रहा है कि तमाम कामिल औरतें चार हैं और ये कामिल औरतों के नाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए, फिरौन की बीवी हजरत आसिया, हजरत ईसा की वालदा हजरत मरियम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जौजा मोहतरमा हजरत खदीजा तुल कुबरा रजी अल्लाह तआला अन्हा, एक जगह आपने हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा और दूसरी जगह आपने हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा का तस्करा फरमाया। गोया अल्लाह ने चुन के उन पांच या चार कामिल खवातीन की सफ में हजरत मरियम को शामिल कर दिया। अब जब अल्लाह ने उनको चुन लिया तो चुनने के बाद अल्लाह ने उनके साथ क्या मामला किया, उनको क्या हुक्म दिया, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट पैगाम है चुनी जाने वाली खवातीन के लिए। क्या आप कुछ चुनी जाने वाली खवातीन को जानती हैं? क्या आपको कुछ चुनी जाने वाली खवातीन का पता है? सोचिए, हां, हम, मैं और आप जिनको अल्लाह ने इस रमजान के महीने में रोजे की हालत में कुरान खोलकर कुरान की समात के लिए, कुरान को सुनने सुनाने सीखने सिखाने पढ़ने पढ़ाने समझने और समझाने के लिए चुन लिया, क्या ख्याल है, नहीं चुना? चुना ना अल्लाह ने मुझे और आपको इस काम के लिए। वमा तौफीक इल्ला बिल्ला, अल्लाह की तौफीक के बगैर मैं और आप कुछ नहीं कर सकते थे, लेकिन उसने मुझे और आपको इस काम के लिए चुना है, अल्हम्दुलिल्लाह, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आप देखे कितने मैसेजेस, कितने एसएमएसेस, कितनी पोस्ट, कितने बैनर्स, कितने एड्स, कितनी कॉल्स, कितनी दावतें, कितने लोगों तक तशहीर की गई, लेकिन क्या सबको तौफीक हो गई? क्या सब जमा हो गए? करोड़ों और लाखों के लोगों तक ये पैगाम पहुंचे, लेकिन तौफीक तो अल्लाह ने कुछ कुछ किस्मतों को दी। तो अल्लाह जब चुन लेता है तो चुनी जाने वाली औरतों को सबसे पहला क्या काम करना है? तहारा की, पाकी और तहारत का काम। क्यों? क्योंकि तहारत क्या है? अतहुरु शतर अल ईमान, तहारत निस्फ ईमान है। अपने ईमान की तकमील के लिए अल्लाह जिन खवातीन इस्लाम को चुन लेता है तो फिर उनको अपनी पाकी और अपनी तहारत का एहतमाम करना है। आज सेहत कर लीजिए, अपने जिस्म की पाकी और तहारत का एहतमाम करेंगे, हत्तुल इम्कान कोशिश करेंगे कि रोजे की हालत में सारा दिन जागने की हालत में बावजू रहने का एहतमाम। चुनी जाने वाली औरतों को अपने जिस्म को पाक रखना है, अपने लिबास को किससे पाक रखना है? बेहयाई से, उरियानी से, गैर सातिर लिबास से, अपने लिबास को रिया से, दिखावे से, नमूदो नुमाइश से, गैर कौमों की मुशाबिकत से पाक रखना है, मर्दों की मुशाबिकत से पाक रखना है अपने लिबास को। चुनी जाने वाली औरतों को अपनी निगाहों को पाक रखना है, अपने कानों को पाक रखना है, अपनी जबान को बदअखलाकी की गाली गलोच से, तानो तिश्नो शिकमो शिकायतों से, गीबतों और चुगलियों से पाक रखना है। और चुनी जाने वाली औरतों को अपने दिल को हसद से, कीने से, बुगज से, नफरतों से, कदूरतों से, कब्र से और गंदी हराम चीजों की ख्वाहिशात और आरजुओं से पाक रखना। चुनी जाने वाली औरतों को अल्लाह ने अगला हुक्म क्या दिया? या मरियम, ए मरियम तू क्या कर? तू अल्लाह की फरमा बरदारी कर। तो चुनी जाने वाली औरतों को क्या करना है? अल्लाह की,
अल्लाह के अहकामात की, कुरान की तालीमात की और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की फरमा बरदारी कर दे जाना है। समेना करने के बाद जो मैं और आप दौरे कुरान में कुरान और हदीस सुनेंगे, फरमा बरदार बन के क्या करना है? समेना व अतवाना, दीन के समुंदर में पूरे के पूरे दाखिल होकर अपने ऊपर अल्लाह का रंग चढ़ाना है। चुनी जाने वाली औरतों से अल्लाह ने आगे क्या कहा? अपने रब की ताबे फरमान बन और क्या कर, वस्जुदी, सजदा, अल्लाह के आगे सजदा रेज होना है, नमाज का एहतमाम, कसर से सजदों का एहतमाम, वरकईम अरकईन, और तू रकू कैसे कर? रकू करने वालों के साथ। आयत के इस हिस्से से ख़वातीने इस्लाम की बाजमात नमाज में शमूलियत का जवाब फराहम होता है। ख़वातीन बाजमात नमाज में मस्जिद में मर्दों के साथ भी शामिल हो सकती हैं, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह की बंदियों को अल्लाह के घरों में यानी मस्जिदों में आने से ना रोको। हाँ, अलबत्ता जाएंगी कि अल्लाह के बताए हुए ड्रेस कोड के मुताबिक और हदूद और कयूद के मुताबिक। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये गैब की खबरें हैं जो हम तुम्हें वही के जरिए बता रहे हैं, वरना तुम उस वक्त तो वहां मौजूद ना थे जब हैकल के खादिम ये फैसला कर रहे थे कि मरियम का सरपरस्त कौन होगा, जो अपने अपने कलम फेंक रहे थे, और ना तुम उस वक्त हाजिर थे जब उनके दरमियान झगड़ा बरपा था। ये हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की कफालत का वो जो मौजाना वाक्या है उसकी रुदात सुनाई जा रही है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के जरिए। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम एक जवान, एक कंवारी, बहुत नेक, सवाले, इबादत गुजार, दीन के लिए वक्फ कर दी जाने वाली एक बच्ची हैकले सुलेमानी के मशरकी किनारे में, और फिर ये खबरें भी पहुंचती हैं कि उनके पास जन्नत के मेवे और फल। तो हैकल के जो सारे खादिम हैं उन सब के दिलों में ये ख्वाहिश थी कि वो उनकी कफालत करें और उनके निगरान बन जाएं, लेकिन अल्लाह के हुक्म से अल्लाह चाहता था कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम उनकी कफालत करें, क्योंकि रिश्ते में खालू भी हैं, बांच भी हैं, नबी भी हैं। एक नबी की ज़ेरे तबीयत और कफालत के साथ हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की बेहतरीन तरबियत और तज़किया का इम्कान भी है। होता क्या है? होता वो है जो अल्लाह चाहता है, और अल्लाह जब कुछ चाहता है तो उसके वसाइल और असबाब खुद से खुद वो फराहम करता है। हैकले सुलेमानी के जो खादिम थे और मजावर थे, उन्होंने हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की कफालत को रोकने के लिए एक बड़ी मुश्किल और कड़ी सी शर्त लगा दी। उन्होंने कहा कि हम सब अपनी कलमे, आपको पता है ना उस जमाने में कलम और दवात से लिखा जाता था, तो हम अपनी कलमे जो हैं वो दरिया में फेंक देते हैं, और जिसकी कलम पानी के बहाव के अगेंस्ट, पानी के बहाव के खिलाफ चलेगी, वो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की कफालत का हकदार बन जाएगा। बड़ी अजीब सी और मुश्किल सी शर्त उन्होंने लिख दी, ना ये होना था और ना हज़रत ज़करिया ने उनकी कफालत का हकदार बनना था, लेकिन ये उनकी अपनी चाल थी, ये उनका अपना मकर था। अल्लाह ने हज़रत अल्लाह के हुक्म से हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की कलम जो है वो पानी के बहाव के खिलाफ चलने लगी, और फिर अल्लाह के हुक्म से हज़रत ज़करिया को हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की कफालत का हकदार बना दिया गया। जब फरिश्तों ने आकर कहा ए मरियम, अल्लाह तुझे अपने एक फरमान की खुशखबरी देता है, उसका नाम मसीह ईसा इब्न मरियम होगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के नाम में बहुत सी जगहों पे मसीह का लफ्ज आता है। मसीह का नाम तीन वजूहात मुफस्सरीन बताती हैं। एक तो बनी इसराइल का तरीका ये था कि उनके अंदर कोई शख्स जब मुअज्ज़ज़ और बाइज्जत होता था तो अपने बाइज्जत और मुअज्ज़ज़ शख्स को वो एक जगह पर बिठाकर उसके सर में तेल की कुप्पी उंडेलने के बाद उसके सर में मसा करते थे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल में बड़े मुअज्ज़ज़ थे और मसाह किए जाने वाले। इनको मसीह इस हवाले से भी कहते थे कि उन्होंने बहुत सियाहत की, बहुत सियाहत की, चले फिरे और दीन और अल्लाह की तालीमात को फैलाने के लिए सियाहत की। इस हवाले से भी उनको मसीह कहा जाता है। और तीसरी वजह उनका वो मोजज़ा कि जब वो अपने हाथ का मसा करते थे और मलते थे तो वो सारे के सारे बच्चे जो मादरजाद यानी पैदाइशी तौर पर नाबीना होते थे उनकी आंखों की बिनाई लौट आती थी, या जो बरस और जुजाम के मरीज, लेप्रसी और कोढ़ के मरीज में मुब्तला थे उनकी तकलीफ जाती रहती थी। तो इस मोजाना मसा की बुनियाद पर भी उनको मसीह कहा गया है। और फिर ईसा इब्ने मरियम, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का कुरान में जहां पे भी तस्करा आया है उनको इब्ने मरियम यानी हजरत मरियम अलैहिस्सलाम का बेटा कहा गया है।
ये कहना इस बात की तस्दीक है कि वो बिन बाप के मौजाना तौर पर पैदा हुए, क्योंकि कुरान का खुद हुक्म है उदउहुम लिआबाइहिम कि तुम लोगों को उनके बापों के नाम से पुकारो। तो अगर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का कोई बाप होता तो अल्लाह उनको उनके बाप के नाम से मंसूब करते, लेकिन बिन बाप के होने की तस्दीक है कि उनको उनकी वालिदा के नाम से मंसूब किया गया। उनका नाम मसीह ईसा इब्ने मरियम होगा, दुनिया और आखिरत में मौजिज होंगे, अल्लाह के मुकर्रब बंदों में शुमार होगा और लोगों से गहवारे में, गहवारे का मतलब माँ की गोद में भी कलाम करेगा। ये वो मौजा था जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को दिया गया था। सूरह मरियम में इसकी वजाहत मौजूद है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया कि सिर्फ तीन बच्चों ने माँ के गोद में कलाम किया, तीन बच्चों ने माँ की गोद में कलाम किया, उनमें से एक हजरत ईसा इब्ने मरियम। हमें पता है कि जब हजरत मरियम को एक कमारी बच्ची को हमल के बाद बच्चा पैदा हुआ तो अल्लाह सुबहाना ताला ने हजरत मरियम अलैहिस्सलाम से ये कह दिया था कि तुमने लोगों को अगर किसी को देखोगी तो क्या कहना है, कि तुमने कह देना है कि मैंने अल्लाह के लिए रोजे की नजर मानी और तुमने बात नहीं करनी और खामोश रहना। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम जब बच्चे को लेकर अपनी बस्ती में गई तो बरादरी वालों ने वो इल्जाम की वो छाड़ की तो उन्होंने बच्चे की तरफ इशारा किया, लोगों ने कहा कि हम बच्चे के साथ क्या बात करें, तो कुरान में अल्लाह सूरह मरियम में फरमाते हैं कि बच्चा बोल उठा इन्नी अब्दुल्लाह व रसूलुहु कि मैं अल्लाह का बंदा हूं और मैं अल्लाह का रसूल हूं। तो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के बेटे ने उनकी पाक दामनी और अपनी मौजाना वलादत की गवाही दी थी माँ की गोद में होकर। ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का रुदाल। फिर उसके बाद हमें पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि एक माँ अपने दूध पीते बच्चे को, शीरखार बच्चे को अपनी गोद में दूध पिला रही थी कि उसके सामने से एक बड़ा खूबसूरत और नौजवान सा शख्स मुतकब्बिर और जालिम और जाबिर एक अतराता हुआ अपने आला अरबी नस्ल के घोड़े पर अतराता हुआ जब गुजरा तो उसकी माँ ने उसको देख कर कहा इलाही मेरे बच्चे को ऐसा कर दीजिए। कई दफा माएं होती है ना बड़ी सी गाड़ी में जाने वाले को देखती है, कभी मेरे बेटे के पास भी ऐसी गाड़ी हो ना, तो बस वही ख्वाहिश है इलाही मेरे बेटे को ऐसा कर दीजिए। हदीस में आता है कि उस बच्चे ने माँ का दूध छोड़ा और उसने कहा कि इलाही मुझे ऐसा ना कीजिए। फिर उसके बाद उस माँ के सामने एक गुलाम जिसको लोग मार रहे थे और पीट रहे थे, मजलूम था, मजबूर था बेचारा, तो उसके हवाले से माँ ने ये दुआ की इलाही मेरे बेटे को ऐसा ना कीजियो। हदीस में आता है कि उस बच्चे ने फिर दूध छोड़कर कहा इलाही मुझे उसके मुकाबले में ऐसा कर दीजिए। गोया उस बच्चे ने जाबिर और जालिम बनने की बजाय मजलूम बनने को तरजीह दी, मुतकब्बिर बनने की बजाय आजिज रहने को तरजीह दी। इसी तरह तीसरा बच्चा जो माँ की गोद में बोला उसका वाक्या हदीस में सही हदीस में आता है वो जुरैज के हवाले से कि जुरैज जो है वो बनी इसराइल का एक बहुत ही इबादत गुजार सा शख्स था, उसका एक इबादत खाना था, उसमें वो इबादत करता था। अब एक रात जब वो इबादत कर रहा था तो चूंकि जुरेज की माँ मुशरिका थी, उस मुशरिका माँ ने जब जुरेज को बुलाया तो नमाज तोड़कर जुरेज ने उसका जवाब नहीं दिया। इस पर वो मुशरिका माँ अपने बेटे से नाराज हुई और उसने बेटे को बददुआ दी कि तेरा माथा किसी बदकार औरत के साथ लगे। हमें पता चलता है कि जो माशरे की सबसे ज्यादा फाहिशा बदकार औरत थी वो कुछ दिनों के बाद जुरेज के पास आई और उसने बदकारी और जिना की दावत दी, जिस पर वो जो हदीस में आता है ना कि जो सात खुश नसीब लोग अल्लाह के अर्श के साए में होंगे उनमें से एक शख्स कौन सा होगा जिसको एक मालदार खूबसूरत औरत ने बदकारी की दावत दी और उसने कहा मुझे अल्लाह रब्बुल आलमीन से डर लगता है, तो ये मुत्तकी परहेजगार बाख्या शख्स जो है, ये जुरेज ने कहा वही जवाब दिया और उसने उसके साथ बदकारी का इनकार कर दिया। ये औरत बहुत जो है वो खफा भी हुई और नाराज भी हुई, किसी चरवाहे के साथ उसने ताल्लुक कायम किया, उसको हमल हुआ और जब औलाद हुई उसके पास उसका बच्चा हुआ तो उसने उस बच्चे को जुरेज के साथ बदकारी के अंजाम से मंसूब कर दिया। कौम के लोग जो जुरेज की इबादत पर पहले कुछ खाइफ और जो है पसंद नहीं करते थे, जब उनको मौका मिला उसकी बदकारी की रुदाद और तोहमत का तो वो भागते भागते आए, उन्होंने जुरेज को मारा पीटा, उसका इबादत खाना भी तोड़ दिया। इस सारे जुल्म की अंधेर नगरी में जुरेज ने क्या किया, उसने नफल नमाज पढ़ी, अल्लाह के हजूर सजदा रेज होके गिड़गिड़ा कर दुआ की। ये दुआ जब जुरेज ने की तो उधर वो बच्चा
वो बच्चा के गोद में था उसने अपने चरवाहे बाप का नाम लेकर जुरैज की पाक दामनी का और उसकी उसकी हया की जो तस्दीक है वो कर दी। कौम के लोगों ने उस बोलने वाले बच्चे की जब बात सुनी तो वो फिर दौड़ते हुए जुरैज के पास आए, उन्होंने माजरत की, उन्होंने माफी मांगी और जुरैज को ये कहा ये अगर तुम चाहो तो हम तुम्हारे लिए सोने का इबादत खाना बना देते। लेकिन अल्लाह वालों के दिलों में माल की मोहब्बत और हिरस और हवस तमा तो होता नहीं है। जुरैज ने कहा कि मुझे सोने का इबादत खाना नहीं चाहिए, बस जरा मेरी मदद करके मेरे लिए वैसे ही मेरा मिट्टी का इबादत खाना बना दो। तो गोया ये वो रुदाद है कि तीन बच्चों ने माँ की गोद में कलाम किया। और फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए फरमाया जा रहा है कि एक तो वो माँ की गोद में कलाम करेंगे, काहलन और कहूलत की उम्र में भी वो कलाम करेंगे। अगर हम देखें तो हमारी उर्दू और अंग्रेजी की जबान में तो उम्र के तीन हिस्से हैं ना, बचपन, जवानी और फिर जवानी के बाद फौरन ही बुढ़ापा, है ना, ऐसे तीन हिस्से हैं हमारी उर्दू और अंग्रेजी में। लेकिन अरबों के अंदर पहले बचपन है जो बलूग तक है और फिर बलूग से लेके तकरीबन 35-40 साल तक जवानी है, फिर उसके बाद 40 से 60 साल तक कहूलत है और 60 साल के बाद बुढ़ापा है। गोया अरबी जबान में उम्र के चार अदवार है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कहूलत की उम्र में यानी 40-35 साल के बाद की उम्र में भी लोगों से बात करेंगे। हालांकि जब हम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की दुनिया की जिंदगी की रुदाद सुनते हैं तो अल्लाह सुभाना ताला ने जब उनको सूली चढ़ाने की रुदाद भी आगे जाके आप पढ़ेंगी, तो जब उनको सूली चढ़ाने की वो रुदाद हुई और फिर अल्लाह ने उनको उठा लिया तो हमें हदीस से पता चलता है कि उस वक्त उनकी उम्र तकरीबन 33 या 35 साल के बराबर थी। तो जब वो दुनिया से उठा ही लिए गए जब वो 33 और 35 साल के थे तो फिर वो कहूलत में कैसे बात करेंगे। असल में ये आयत और इससे मिलती जुलती आयतें जो कुरान में बार बार आएंगी वो नजूले मसीह ईसा अलैहिस्सलाम कयामत से पहले कयामत की अलामात कुबरा की शक्ल में इमाम मेहंदी के जाहिर होने और दज्जाल के जाहिर होने के बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के नजूल की तस्दीक इन कुरान की आयात से होती है। और हदीस बताती है कि नजूल मसीह ईसा इब्ने मरियम कैसे होगा कि जब इमाम मेहंदी ने ऐलान कर दिया होगा, दज्जाल ने अपना ऐलान कर दिया होगा, तो तब दमिश्क की सफेद मनारे व्हाइट मिनरेट मॉस्क ऑफ दमास्कस व्हिच इज एक्चुअली वेरी मच नाउ देयर, दमिश्क की सफेद मनारे वाली मस्जिद पर एक जर्द लिबास पहने हुए दोनों कंधों पर बालों की जुल्फों से पानी के कतरे टपक रहे होंगे, उनका हाथ दोनों तरफ फरिश्तों के कंधों पर होगा और वो सफेद मनारे वाली मस्जिद पर उतरेंगे और फिर मुसलमानों का इमाम इमामत के लिए तैयार होगा। वो पीछे होने लगेगा हजरत ईसा को देखकर, लेकिन वो इशारा करेंगे और मुसलमानों के इमाम के पीछे नमाज पढ़ेंगे, गोया वो उम्मते मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दाखिल हो जाएंगे, क्रिश्चियनिटी खत्म, सलीब तोड़ दी जाएगी। और फिर उसके साथ इमाम मेहंदी के बाद इसके सारी नमाज की अदायगी के बाद हजरत ईसा इमाम मेहंदी के साथ मिलकर दज्जाल का ताकुब करेंगे, उसे परस्यू करेंगे, मकाम लुद में उसको हलाक करेंगे जहां पे आज इसराइल की एयरपोर्ट जो है वो लिटिया एयरपोर्ट मौजूद है, और फिर उसकी खून में डूबी हुई तलवार जो है वो उम्मत के लोगों को दिखाएंगे और फिर एक एक दरख्त के पीछे जो यहूदी छुपा होगा वो दरख्त उसका नाम उसका पता देगा और यहूदियों को कत्ल कर दिया जाएगा और हलाक कर दिया जाएगा, ईसाइयत भी खत्म हो जाएगी, यहूदियत भी खत्म हो जाएगी और उसके बाद फिर उनका निकाह होगा, फिर याजूज और माजूज का फितना होगा, फिर वो खत्म होंगे, फिर इनका निकाह और औलाद और फिर उनकी वफात। तो ये वो सारी रुदाद है जिसका तसव्वुर इस कुरान की आयत और इससे मिलती जुलती आयत से अखज होता है। वो गहवारे में भी बात करेंगे और कहूलत में भी, और वो एक मर्द सवाले होगा। ये सुनकर मरियम अलैहिस्सलाम बोली, मेरे यहाँ बच्चा कहाँ से होगा, मुझे तो किसी शख्स ने हाथ भी नहीं लगाया। जवाब मिला, ऐसा ही होगा, अल्लाह जो चाहता है पैदा करता है और जब वो किसी काम के करने का फैसला फरमाता है ना तो क्या कहता है, कुन, वो कहता है हो जा, फयकून, बस वो हो जाता है। फरिश्तों ने फिर अपने सिलसिला कलाम में कहा और अल्लाह उसे किताब और हिकमत की तालीम देगा, तौरात और इंजील का इल्म सिखाएगा और बनी इसराइल की तरफ अपना रसूल मुकर्रर करेगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को
अल्लाह सुबहान ताला के हुक्म से तौरात का भी हाफिज बनाया गया था। और यहूदी जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की नबूवत के दावे पर ईमान नहीं लाते थे और इतराजात करते थे, तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम चौराहों में खड़े होकर यहूद के उलमा को तौरात की आयात अपने हिफ्ज से सुनाकर उनको उनके एतराजात का जवाब देते थे। अच्छा, वो बहसियत रसूल बनी इसराइल के पास आया तो उसने कहा, मैं तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे पास निशानी लेकर आया हूँ और मैं तुम्हारे सामने मिट्टी के परिंदे की सूरत, अब ये वो मोजात हैं जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को दिए गए थे, परिंदे की मिट्टी से परिंदे की सूरत का एक मुजस्मा बनाता हूँ, उसमें फूंक मारता हूँ, वो अल्लाह के हुक्म से परिंदा बन जाता है। याद रखिएगा, नबियों को जितने भी मोजात दिए गए उसमें उनका अपना कोई रोल और कोई अमल और दारोमदार नहीं था, ये सब मोजात बिइज़्निल्लाह थे। मैं अल्लाह के हुक्म से मादरजात अंधे यानी बाय बर्थ जो ब्लाइंड बच्चे, कंजेनिटली ब्लाइंड बच्चों की आंखें इनके हाथ के मसा से ठीक हो जाती थी, बिनाई आ जाती थी, कोड़ी को अच्छा करता हूं और मुर्दे को जिंदा करता हूं, मैं तुम्हें बताता हूं तुम क्या खाते हो और अपने घरों में जखीरा करके रखते हो, इसमें तुम्हारे लिए काफी निशानी अगर तुम ईमान लाने वाले हो, और मैं उस तालीम और हदायत की तस्दीक करने वाला बन के आया हूं जो तौरात में उस वक्त मेरे जमाने में मौजूद है, और इसलिए आया हूं कि तुम्हारे लिए बाज उन चीजों को हलाल कर दूं जो तुम पर हराम कर दी गई हैं। देखो, मैं तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे पास निशानी लेकर आया हूं, लिहाजा अल्लाह से डरो, मेरी अताअत करो, अल्लाह मेरा भी रब है और तुम्हारा भी रब, लिहाजा तुम उसी की बंदगी इख्तियार करो, यही सीधा रास्ता है। वो जो ईसाइयों ने हज़रत ईसा को इलाह बना दिया था और अल्लाह का बेटा ईसा इब्नुल्लाह बना दिया था, ये आयात तमाम उनके गलत अकायद और तसव्वुरात की नफी कर रहे। जब ईसा अलैहिस्सलाम ने महसूस किया कि बनी इसराइल कुफर और इनकार पर आमादा है, यानी तवील दावत के बावजूद जब लोग इस्लाम ही नहीं कबूल कर रहे थे और अल्लाह की तौहीद को मान ही नहीं रहे थे, तो फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया। क्या कहा? मन अंसारी इल्लाह, अल्लाह के दीन की दावत में, तबलीग में, इशात में, निफाज में, हिफाजत में है कोई बस्ती वालों तुम में से जो मेरा मददगार हो? कौल अल हवारियूना, हवारियों ने जवाब दिया, उन्होंने रिस्पॉन्ड किया। हवारी का मतलब एक तो मददगार और मुआविन और हेल्पर्स है, और हवारी का दूसरा मतलब हावा और रा से है, इसका मतलब है सफेद। तो बाय प्रोफेशन ये कुछ धोबियों की नस्ल के लोग थे और ये 20 लोग थे जिन्होंने हजरत ईसा अलैहि सलाम की जो पुकार थी, मन अंसारी लल्ला, दैट इज देयर गोइंग टू बी एनी हेल्पर हु विल हेल्प मी इन द तबलीग ऑफ इस्लाम, तो ये हवारियों ने रिस्पॉन्ड किया था। ये 20 तकरीबन लोग थे, इन्होंने क्या कहा था? इन्होंने जो कहा था ना, ये इनका जवाब, ये इनका रिस्पॉन्स और रवैया, ये असल में अल्लाह सुबहाना ताला को ये जवाब और ये अदा इतनी पसंद आ गई कि अल्लाह ने उनका जवाब कोट ऑन कोट सूरा अज़्ज़ाहरमैन सूरा इमरान में कायम रख दिया। तो गोया ये रवैया और ये जवाब समझना और अपनाना जरूरी। हवारियों ने कहा, नाहनु अंसारुल्लाह, हम आपके दीन के काम में आपके मददगार हैं, हम अल्लाह पर ईमान लाए हैं, गोया अल्लाह पर ईमान लाने का काजा है कि अल्लाह के दीन के कामों में मुआवनत की जाए, गवाह रखो हम मुस्लिम हैं, अल्लाह के आगे सर झुकाने वाले हैं, मालिक जो फरमान तूने नाजिल किया है हमने उसे मान लिया है, रसूल की पैरवी कबूल की है, हमारा नाम गवाही देने वालों में लिख ले। तो जो अल्लाह को मानते हैं, अल्लाह के कलाम को मानते हैं, अल्लाह के नबी को मानते हैं और फिर चाहते हैं कि उनका नाम गवाही लिखने वालों में लिख दिए, देने वालों में लिख दिया जाए, उनके करने का क्या काम है कि जब कोई पुकारे कि तुम में से कौन है, दिन को, रात को, सुबह को, शाम को, आसान या मुश्किल, भारी या तकलीफ दे, किसी भी काम के लिए कोई पुकारे कि आओ दीन की अशात में, उसकी तबलीग में, उसकी निफाज में, उसकी दावत के कामों में मेरी मदद करो, तो क्या कहना है? मन अंसारी इल्लाह की पुकार, नहनु अंसारुल्लाह कहना, ये है वो पसंदीदा अदा जो अल्लाह को इन हवारियों की पसंद आ गई। अल्लाह जब हमें भी कोई दीन की दावत और तबलीग के लिए पुकारे, हेल्प के लिए पुकारे, तो मन अंसारी इल्लाह के जवाब में हमें भी नाहनु अंसारुल्लाह कहने और अपने तन, मन, धन, औकात और सलाहियतों से दीन की अशाद करने वालों की मदद और मुआवनत करने की तौफीक अता फरमाए। फिर इसराइल
मसीह अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ खुफिया तदबीरें करने लगे। ये क्या तदबीरें थीं? आपको पता है जब इन्होंने दीन की अशाद का काम किया और इसको फैलाते थे और फिर हवारी भी मिल गए, तो फिर जो हकूमत वक्त के लोग जो अभी मुशरिक थे उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ऊपर दो बुनियादी तौर पर एलिगेशंस लगाईं। एक तो ये कि ये हमारी रियासत के बागी हैं, हमारी रियासत के बागी हैं, और दूसरा ये कि ये हमारे आबाई दीन के मुर्तद हैं। और ये दो इल्ज़ामात लगाने के बाद उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली चढ़ाने का इख्तियार कर दिया, ये फैसला कर लिया, और फिर इस पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को ढूंढने लगे। उन्होंने अल्लाह ने फरमाया, उन्होंने अपनी खुफिया तदबीरें की, और ऐसी तदबीरों में अल्लाह सबसे बढ़ के है। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली चढ़ाने का फैसला कर लिया गया तो हुआ क्या कि वो जो 20 हवारी साथी थे उनमें से एक जो है उसने धोखा दिया, उसने खयानत की, और उसने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वो जो एक गार में अपने साथियों के साथ पनाह गजीन हुए थे उस हाइड आउट का पता रूमी रियासत के जो फौजी हैं और जो हुक्मरान ने उनको पता दे दिया। गोया ये कहते हैं ना, ये आस्तीन का सांप था, ये मीर जाफर और ये मीर सादिक था, और इसका नाम तीतलानूस बताया जाता है। तो गोया तीतलानूस जो हवारियों में से एक शख्स था, उसने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में जब मुखबरी कर दी कि वो कहाँ पर हैं, तो अल्लाह सुबहाना ताला ने रियासत ने कत्ल की साजिश की, हाकमों ने सूली चढ़ाने की साजिश की, तीतलानूस ने खबर देने की साजिश की, लेकिन अल्लाह सुबहाना ताला के हुक्म से क्या हुआ, वल्लाहु खैरुल माकिरीन, अल्लाह सुबहाना ताला के हुक्म से क्या हुआ। कुछ रवायात में आता है कि ये तीतलानूस जो मुखबिर था अल्लाह के हुक्म से उसी की शक्ल और शबी जो है वो बदल के हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के जैसी कर दी गई, और रूमी फौजी जो ईसा अलैहिस्सलाम को ढूंढ रहे थे उनको लगा यही ईसा अलैहिस्सलाम है, और उन्होंने तीतलानूस ही को पकड़कर सूली चढ़ा दिया। और कुछ रवायात में आते हैं कि रूमी फौज में से एक शख्स जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बहुत ज़्यादा गुस्ताखी और हानत किया करता था उसकी शक्ल अल्लाह के हुक्म से बदल के हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जैसी की गई थी, और रूमी लश्कर ने उस ही को पकड़कर सूली चढ़ा दिया। लिहाजा कोई शख्स चूंकि सूली चढ़ाया गया था, इसलिए ईसाइयों का कॉन्सेप्ट है कि हज़रत ईसा ही को सूली चढ़ा दिया गया था, अल्लाह के हुक्म से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली नहीं चढ़ाया गया था। क्या हुआ, अल्लाह खुफिया तदबीर क्या की, अल्लाह ने कहा ए ईसा अब मैं तुझे वापस ले लूंगा और मैं तुझे अपनी तरफ उठा लूंगा, और जिन्होंने तेरा इनकार किया, किन्होंने, यहूद ने, उनसे, उनकी मैयत से और उनके गंदे माहौल से और उनके साथ रहने से तुझे पाक कर दूंगा, और तेरी पैरवी करने वालों को कयामत तक उन लोगों पर बाला दस्त रखूंगा जिन्होंने तेरा इनकार किया। और वाकई आज अगर हम देखें तो क्रिश्चियन वर्ल्ड बहरहाल ज्यू लॉबी के ऊपर डोमिनेंट है, उनको कंट्रोल भी करता है और उनको मॉनिटर भी करता है और उनके साथ अपनी मर्जी के काम भी करवाता है। फिर तुम सबको आखिरकार मेरे पास ही आना है, उस वक्त मैं उन सब बातों का फैसला कर दूंगा जिनमें तुम्हारे दरमियान इख्तिलाफ हुआ है। जिन लोगों ने कुफर और इनकार की रविश इख्तियार की उन्हें दुनिया और आखिरत दोनों में सजा दूंगा और कोई मददगार नहीं पाएंगे, और जिन्होंने ईमान और नेक अमली का रवैया इख्तियार किया उनके अजर उन्हें पूरे पूरे दिए जाएंगे। खूब जान लो कि जालिमों से अल्लाह हरगिज मोहब्बत नहीं करता। ये आयात और हिकमत से लबरेज तस्करे हैं जो हम तुम्हें सुना रहे हैं। अल्लाह के नज़दीक ईसा अलैहिस्सलाम की मिसाल आदम की सी है, अल्लाह ने उसे मिट्टी से पैदा किया और हुक्म दिया हो जा और वो हो गया। यहाँ पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की रुदात के दरमियान एन उसके बीच में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का तस्करा क्यों? ईसाइयों को जो उन्होंने शिर्क करके हज़रत ईसा को उनकी मोजज़ाना बिन बाप के वलादत की बुनियाद पर ईसा इब्नुल्लाह के दर्जे तक पहुंचाया, यही वजह थी ना, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बिन बाप के पैदा हुए, उनकी मोजज़ाना वलादत की बुनियाद पर उन्होंने उनको ईसा इब्नुल्लाह बना दिया, तो उनको झंझोड़ के समझाया जा रहा है। देखो हज़रत ईसा तो सिर्फ बिन बाप के पैदा हुए थे, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तो बिन माँ और बिन बाप दोनों के पैदा हुए थे, तो उनके साथ उलूहियत का मामला क्यों और कैसे मुमकिन ना हुआ। गोया उनकी गलत रवि को समझाने के लिए एक बड़ी पुरजोर लॉजिकल बात समझाएगी, ये असल हकीकत है जो तुम्हारे रब की तरफ से बताई जा रही है और तुम उन लोगों में शामिल ना हो जाओ जो इसमें शक करते हैं।
ये इल्म आ जाने के बाद अब जो कोई इस मामले में तुमसे झगड़ा करेगा, असल में ये कब हुआ कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के से सवाल हुआ 9 हिजरी में निजरान का गिरोह आया और निजरान के गिरोह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया और पूछा हजरत ईसा और हजरत मरियम के बारे में, तो ये सारी आयात जारी कर दी गई और यही हकीकत थी और यही सही अकायद और सही वाकयात थे, तो उसके बावजूद वो जिद और डिटाई और तकबर के साथ वो तमाम तालीमात को मानने का इनकार कर रहे थे। अब जब वो मान नहीं रहे थे तो निजरान के ईसाइयों को कायल करने और मायल करने के लिए फिर अल्लाह ने मुबाहले का तरीका बताया। मुबाहला असल में उस हालत को और उस तरीके को कहते हैं जब दो गिरोहों या अफराद या इंडिविजुअल्स के दरमियान कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होती है और दोनों गिरोह और अफराद जो हैं वो दूसरे की राय पर कायल होने को तैयार नहीं होते। जाहिर है उनमें से एक हक पर और एक दुरुस्त होता है और दूसरा गलत होता है, लेकिन दोनों ही सरेंडर करने और दोनों ही गिव इन करने को तैयार नहीं होते और स्टबनली दोनों जमे होते हैं, तो उसको सेटल करने के लिए मुबाहले का तरीका, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सजेस्ट किया गया कि उनसे कहो आओ हम और तुम खुद भी आ जाएं और अपने अपने बाल बच्चों को भी ले आएं और खुदा से दुआ करें कि जो झूठा है उस पर खुदा की लानत। ये बिल्कुल सही वाकयात है। गोया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और निजरान के लोगों को फिर अल्लाह ने कहा कि अगर वो तुम्हारी बात नहीं मानते तो उन्हें कहो कि फिर मुबाहला कर लें, वो भी आ जाएं और खुले मैदान में आके ये इलानिया कह दें कि जो झूठा है फिर उस पर लानत। अब अल्लाह ने जब मुबाहले का हुक्म दिया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो कोई अल्लाह का ऐसा हुक्म नहीं था जिसकी आप इताअत नहीं करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मुकर्ररा वक्त पर हजरत अली, हजरत फातिमा और उनके बच्चों को लेकर आप उस जगह पे पहुंच गए और हदीस में आता है कि आपने इन सब को अपने हाथ में अपने बाजू के दायरे में ले लिया और आपने अल्लाह सुबहाना तआला से आसमान की तरफ देख कर आपने मुखातिब होकर फरमाया अल्लाहुम्मा हाजा अहली, कि अल्लाह तूने कहा था कि मैं अपने अहलो अयाल को ले आऊं तो ये मेरे अहलो याल है। कोई आगे चलने से पहले दो बातें जरूर समझाऊंगी। नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नजदीक उनकी बेटी और उनके बच्चे उनके अहले खाना थे। ये नफी है आज मेरे माशे के उस हिंदुआना तरीके की। हम समझते हैं कि सिर्फ हमारा बेटा और हमारे बेटे के बच्चे हमारे अहले खाना है और उनसे हमारा खानदान और उनसे हमारी लड़ी और हमारी नस्ल चलती है और हम बेटियों को गोया बिल्कुल पराए घराने की बना देते हैं। नहीं, ये हिंदुआना तसव्वुरात है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी, अपने दामाद और उनके बच्चों को कहा अल्लाहुम्मा हाजा अखली, ये मेरे अहलो अय्याल। और फिर इसके हवाले से एक छोटा सा फरोई इख्तलाफ जो है मैं उसको भी यहाँ सेटल करती जाऊँ। हदीस का जो ये वाक्या है इसमें आपका हजरत अली और उनके अहले खाना को अपना अहले खाना कहना, हमारा एक फिरका और एक गिरोह जो है वो ये कहता है कि सिर्फ हजरत फातिमा और हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन अहले बैत है। इसमें कोई शक नहीं कि सही हदीस के हवाले से हज़रत फातिमा, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अहले बैत हैं, लेकिन सिर्फ वो अहले बैत नहीं हैं, क्योंकि कुरान आगे जाके मैं आपको हवाला दूंगी कि अल्लाह सुबहाना तआला उम्महातुल मोमिनीन को भी अहले बैत कहकर पुकारते हैं। तो गोया कुरान की रूह से उम्महातुल मोमिनीन अहले बैत हैं और हदीस के सही वाक्य की रूह से हजरत अली और उनके अहले खाना वो अहले बैत हैं। दोनों अहले बैत हैं। इस चीज के ऊपर अलग अलग फिरके और गिरोह बनाकर, धड़े बनाकर उम्मत मुस्लिमा की तरक्कियों और उनकी ताकतों को कमजोर करने के लिए अल्लाह सुबहाना ताला हमें इस फिरका वारियत की आग को बुझाने की तौफीक अता फरमाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हाजिर हो गए, आप अपने अहले खाना को भी ले आए, लेकिन निजरान के ईसाई लोग जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत की हक्कानियत को पहचान चुके थे वो अब इस बात से डरते थे कि अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जबान से ये कह दिया कि झूठों पर लानत है तो हम तो झूठे हैं, हम पर एक नबी की जबान से लानत होगी। तो लिहाजा वो अपने झूठ को समझते हुए वो मुबाहले के लिए नहीं आए थे, लेकिन ना आने और अपने झूठ को समझने और उसकी हकीकत को पहचानने के बावजूद भी अस्सादिक अलमीन की सच्ची दावत पर ईमान लाए बगैर जिद और तकब्बुर से अपने सर अकड़ के चलते हुए और अपने पांव गुस्से से पटकते हुए वापस चले गए। ये है जिद, तकब्बुर, अनानियत और दुनिया की मोहब्बतों का अंजाम। अल्लाह हमें इन गलत रवैयों से बचने की तौफीक अता फरमाए।
कहो ए अहले किताब। अब जब वो चले गए तो अल्लाह ने अहले किताब को दावत का हकीमाना अंदाज सिखा दिया। इनसे कहो ए अहले किताब, आओ आओ एक ऐसी बात की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान यकसा है। क्या यकसा है? कि हम भी अल्लाह के सिवाय किसी की बंदगी ना करें, उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराएं, और हम में से कोई अल्लाह के सिवाय किसी को अपना रब ना बना ले। इस दावत को कबूल करने से अगर वो मुंह मोड़े तो साफ कह दो, गवाह रहो, हम तो मुस्लिम है, सिर्फ खुदा की बंदगी और अताअत करने वाले। गोया आप यहाँ पे ये देख लीजिए कि अल्लाह सुबहाना ताला अब अहले किताब को दावत का तरीका सिखा रहा है कि जब दावत देनी है किसी को भी तो बड़ी हिकमत से और बड़ी खैरखाही से, डिफरेंसेस को हाईलाइट किए बगैर, जो फर्क हैं, जो डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन हैं, उनको हाईलाइट, उनको मेंशन और उनको बहुत ज्यादा बढ़ाए चढ़ाए बगैर, जो कॉमन पॉइंट्स हैं, जो एक जैसी चीजें हैं, उनको हाईलाइट और मेंशन करके दावत दी जाए। अगर आप यहूदियों और ईसाइयों और मुसलमानों के लिए देखें तो सब अल्लाह को, आखिरत को, फरिश्तों को, नबियों को, किताबों को मानते हैं, तो कॉमन पॉइंट्स को हाईलाइट किया गया, उन्हीं को मेंशन किया गया, और जो फर्क है उनको हाईलाइट और उनको एग्जैजरेट नहीं किया जा रहा। ये दावत का बहुत खूबसूरत और हकीमाना अंदाज है। और वैसे भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत ईसा अलैहि सलाम के हवाले से फरमाया ना कि मैं सबसे ज्यादा मरियम के बेटे ईसा अलैहि सलाम से इल्हाक या ताल्लुक रखता हूं। मैं सबसे ज्यादा हजरत मरियम अलैहिस्सलाम का कि उनके बेटे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ ताल्लुक रखता हूं। और आपने मजीद फरमाया कि तमाम नबी अल्लाती भाई होते हैं जिनके बाप यानी दीन एक और जिनकी माएं यानी उनकी शरीयतें अलग अलग होती हैं। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाया और फिर मुझ पर भी ईमान लाया उसके लिए दोहरा अजर है। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हवाले से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया ना कि मुझे इतना ना बढ़ा चढ़ा देना जितना ईसा अलैहिस्सलाम की कौम ने उनको बढ़ा दिया, बल्कि क्या कहना, अल्लाह का बंदा, इन्नी अब्दुल्लाह व रसूलहू, कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ और मैं अल्लाह का रसूल हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अहले किताब, तुम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में क्यों झगड़ा करते हो? तौरात और इंजील तो हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद नाजिल की थी। असल में ईसाई कहते थे कि हजरत इब्राहिम ईसाई हैं और यहूदी कहते थे कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम यहूदी थे, तो अल्लाह ने कहा वो यहूदी ईसाई हो कैसे सकते थे? ये दोनों किताबें और ये दोनों दीन जो हैं ये तो बाद में बने थे, वो कैसे यहूदी ईसाई हो सकते थे? फिर क्या तुम्हें इतनी बात भी समझ में नहीं आती? तुम लोग जिन चीज़ों का इल्म रखते हो उनमें तो खूब बहसें कर चुके हो, अब इन मामलात में क्यों बहसें करने चले हो जिनका तुम्हारे पास कोई इल्म भी नहीं है? अल्लाह जानते हैं, तुम नहीं जानते। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ना यहूदी थे ना ईसाई थे, बल्कि वो तो मुस्लिम हनीफ थे और वो हरगिज मुशरिकों में से नहीं थे। इब्राहिम से ताल्लुक रखने का अगर सबसे ज्यादा किसी को हक पहुँचता है ना तो वो उन लोगों को पहुँचता है जिन्होंने उसकी पैरवी की है। और अब ये नबी कौन? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और इसके मानने वाले उस निस्बत ज्यादा हकदार हैं। सिर्फ अल्लाह उन्हीं का हामी और मददगार है जो ईमान लाते। अल्लाह हमें इनमें बना दे। ईमान लाने वालों, अहले किताब में से एक गरोह चाहता है कि किसी तरह तुम्हें राह रास्त से खटा दे। उस दौर में भी, हर दौर में होता रहा है, हो रहा है और कयामत तक होता रहेगा कि हनूद और यहूद और नसारा मुसलमानों को उनके दीन इस्लाम से हटाने की कोशिशें, काविशें, एड़ी चोटी का जोर लगाते रहेंगे। आज भी आज का लिटरेचर, मीडिया, केबल्स, ये सारे के सारे सोशल मीडिया के जरिए पूरी कोशिशें की जा रही हैं कि मुसलमानों को उनके दीन से, कुरान से, इस्लाम की तालीमात से दूर रखा जाए, महरूम किया जाए, इन सिस्टमों को, इस्लामी निज़ामों को उखाड़ के रख दिया जाए। तो अल्लाह उसी बात को का तबसरा फरमा रहे, हालांकि दर हकीकत वो अपने सिवा किसी को गुमराही में नहीं डाल रहे मगर उन्हें इसका शऊर ही नहीं है। अहले किताब, क्यों अल्लाह की आयात का इनकार करते हो हालांकि तुम खुद उनका मुशाहिदा भी करते हो? ए अहले किताब, क्यों हक को बातिल का रंग चढ़ा के मुश्तबे बनाते हो? क्यों जानते बूझते हक को छुपाते हो? मैंने आपको बताया था ना कि मुश्किन मक्का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नबूवत और कुरान की तस्दीक के लिए अहले किताब के पास जाते थे, और हालांकि उनकी किताबों में पेशिन गोइयां थी, वो पहचान भी चुके थे, लेकिन ना खुद मानते थे और ना ही पूछने वालों को तहकीक और तस्दीक का सही जवाब देते थे। अब अहले किताब की एक और मनफी रविश,
अहले किताब में से एक गिरोह कहता है कि इस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वालों पर जो कुछ नाजिल हुआ है ना, उस पर सुबह ईमान ले आओ और उस शाम को उस पर इनकार कर दो, शायद इस तरकीब से ये लोग अपने ईमान से फिर जाएं। ये क्या करते थे, ये एक डीफेमिंग टेक्निक थी जो उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के लिए जारी की थी। वो अपने यहूदियों को कहते थे कि जाओ तुम सुबह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में जाओ, तुम इस्लाम कबूल कर लो और दायरा इस्लाम में दाखिल हो, मुसलमानों के दरमियान कुछ दिन रहो, उठो बैठो और बस फिर थोड़ी देर के बाद क्या करना, या शाम को या कुछ दिनों के बाद क्या करना, उस दिन से वापस फिर जाना और वापस यहूदियत में आने का ऐलान कर देना। अब जब तुम ये करोगे तो ये क्या इम्पैक्ट, क्या तासुर पैदा होगा इससे, ये तासुर पैदा होगा कि वो मुश्रिकीन मक्का जो पहले ही पीपल ऑफ द बुक और अहले किताब से बड़े मुतासिर थे और उनके रोब में थे, जब देखेंगे कि उनमें से कोई शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में आया, उसने इनको देखा, इनको पहचाना, इस दीन को खंगाला और खंगालने और परखने के बाद अगर वो फिर गया है तो जरूर इस दीन में नाउज़ुबिल्ला सुम्मा नाउज़ुबिल्ला कोई झोल जरूर है, कहीं कोई ना कोई गलती जरूर है। इस्लाम को नाउज़ुबिल्ला डिफेम और बदनाम करने के लिए ये टैक्टिक्स। नीज ये लोग आपस में कहते हैं कि अपने मजहब वालों के सिवा किसी की बात ना मानो, इनसे कह दो असल में हदायत तो अल्लाह की है और ये उसकी देन है कि किसी को वही कुछ दिया जाए जो कभी तुमको दिया गया था, या ये कि दूसरों को तुम्हारे रब के हजूर पेश करने के लिए तुम्हारे खिलाफ कभी हुज्जत मिल जाए। इनसे कहो फजल और शरफ अल्लाह के इख्तियार में है, जिसे चाहे अता फरमाए, वो वसीउन नजर है और सब कुछ जानता है, अपनी रहमत के लिए जिसको चाहता है मखसूस कर लेता है और उसका फजल बहुत बड़ा है। अहले किताब में से तो कोई ऐसा है कि अगर तुम उसके एतमाद पर माल और दौलत का ढेर भी दे दो ना, तो वो इतना अमानतदार और इतना सच्चा है कि वो तुम्हारा माल तुम्हें वापस दे देगा। मुफस्सरीन बताते हैं कि ये आयत का हिस्सा जो है ना, वो हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम जो एक यहूदी आलिम थे उनके हक में नाजिल हुई है और अल्लाह सुबहान तआला ने हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम के जो उनकी अमानत है और उनकी सदाकत है उसकी गवाही थी। अब ऐसे भी याद रखिएगा अल्लाह ने कुरान में फरमाया कि मोमिनों की सिफत क्या है, वल्लज़ीना ली अमानातिहिम व अहदिहिम राऊन, और हदीस ने बताया कि जिसमें अमानत का पास नहीं उसमें ईमान नहीं और जिसमें अहद का पास नहीं उसमें दीन नहीं। अल इदतु दीन, वादा तो दीन है। अब हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम जो यहूदी आलिम थे जिनका ताल्लुक वाकया मैंने आपको पीछे भी हक्का तिलावत ही में सुनाया था, इनके अंदर जब अमानत और वादे को पूरा करने और सदाकत की सिफात थी ना, इसीलिए उनको ईमान भी मिल गया था। अल्लाह हमें इन सिफात की अहमियत को समझने की तौफीक अता फरमाए। और किसी का हाल ये कि अगर तुम एक दीनार के मामले में भी उस पर भरोसा करो ना, तो वो अदा नहीं करेगा इल्ला ये कि तुम उसके सर पे सवार हो जाओ। ये एक यहूदी था जिसका नाम फहास है, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मस्जिद नबी के बिल्कुल करीब इसका घर था, लेकिन असल में ये खाइन था और बदहदी करता था और झूठा था, बस अपनी इंसिफात की वजह से मस्जिद नबी का हमसायगी में रहने के बावजूद ये ईमान से महरूम रहा था। अल्लाहुम्मा तुअख्खिर कल्बी मिन अन्निफाकी व अमली मिन अर्रियाई व लिसानी मिन अल्कज़्बी व आईनी मिन अल्खयानती। उनके इस अखलाकी हालत का सबब यह है कि वो कहते हैं कि उम्मियों यानी गैर यहूदियों के मामले में हम पर कोई मुआखजा ही नहीं। असल में यहूदी जो है ना, वो खयानत करते थे माल के हिरस और हवस में आके, और अपनी इस खयानत का ना वो जवाज बनाते थे। वो कहते थे कि हमारे पास जब यहूदी कोई अमानत रखता है ना, तो फिर तो हम पाबंद हैं कि हम अपने यहूदी भाइयों के साथ तो अमानतदारी का मामला करें, लेकिन जब हमारे पास कोई नॉन यहूदी अपनी अमानत रखता है ना, तो बस उस पर हमारे ऊपर कोई पकड़ नहीं है, वहां पर हम बेशक खयानत करते रहे, तो उसका जवाब दिया जा रहा है। और ये बात वो महज झूठ घड़ के अल्लाह की तरफ मंसूब करते हैं, हालांकि उन्हें मालूम है कि अल्लाह ने कोई ऐसी बात नहीं कही। आखिर उनसे क्यों बाज़पुर्स नहीं होगी, जो भी अपने अहद को पूरा करेगा और बुराई से बचा रहेगा वो अल्लाह का महबूब बनेगा, क्योंकि अल्लाह मुत्तकियों से मोहब्बत करता है। अल्लाहुम्मा आती नफसी तकवाहा, रहे वो लोग जो अल्लाह के अहद को और अपनी कस्मों को थोड़ी कीमत पर, कौन सी कीमत है, दुनियावी मुफादात की कीमत है, थोड़ी कीमत पर बेच डालते हैं, तो उनकी आखिरत में कोई हिस्सा नहीं। अल्लाह क़यामत के रोज़ ना उनसे बात करेगा, ना उनकी तरफ देखेगा और ना उन्हें पाक करेगा, उनके लिए तो दर्दनाक सजा है। ये बातें कि अल्लाह ना देखेगा ना बात करेगा, अगर कुरान में आ जाए और हदीस में आ जाए, तो फिर ये कौन सा गुनाह होता है, कबीरा गुनाह, बदहदी और खयानत कबीरा गुनाह है।
उनमें से कुछ लोग ऐसे हैं जो किताब पढ़ते हुए अपनी जबान का उलट फेर करते हैं। तुम समझो कि जो कुछ वो पढ़ रहे हैं वो किताबी की इबारत है, हालांकि वो किताब की इबारत नहीं होती। ये तो मैं पहले ही बहुत दफा देख चुके हैं ना कि यहूद की ये मनफी रवैया हमेशा ही था कि वो अपनी जबानों को मोड़ तोड़ के कुछ का कुछ बनाते थे, समेना व अतवाना की बजाय समेना व अस्वाइना कह देते थे, फिर क्या कहते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राइना की बजाय रोइना कह देते थे, अल्लाह ने कहा था हित्तातुन कहना, इन्होंने हिंतातुन कहना शुरू कर दिया। तो ये तो इनकी मनफी सरगर्मी बहुत देर से थी। अल्लाह ने फरमाया कि वो कहते वो हैं जो कुछ हम पढ़ रहे हैं कि ये खुदा की तरफ से, हालांकि वो खुदा की तरफ से नहीं होता, वो जानबूझ कर झूठ बात अल्लाह की तरफ मंसूब करते हैं। किसी इंसान का ये काम नहीं है कि अल्लाह तो उसको किताब और हुक्म और नबूवत दे और वो लोगों से ये कहता रहे कि अल्लाह के बजाय तुम मेरे बंदे बन जाओ। वो तो यही कहेगा ना कि सच्चे रब्बानी बनो, जैसा कि इस किताब की तालीम का तकाजा है जिसे तुम पढ़ते और पढ़ाते हो, और वो तुमसे हरगिज ये नहीं कहेगा कि फरिश्तों को और पैगंबरों को अपना रब बना लो। देखा, ईसाइयों ने जो जो गलत अकीदे किए ना उनका सारे के सारी नफी की जा रही। क्या ये मुमकिन है कि एक नबी तुम्हें कुफर का हुक्म दे जब तुम मुस्लिम हो? याद करो, अल्लाह ने पैगंबरों से अहद लिया था कि हमने तुम्हें किताब और हिकमत और दानिश से नवाजा। ये अहद कब था? वादाए लस्त के मौके पर। अल्लाह सुबहाना ताला ने पहले सारे बनी नौ आदम जिन्होंने कयामत तक उठाया जाना था सबको अल्लाह ने तख्लीक करके हाजिर किया। अल्लाह ने सवाल किया, अलस्तु भी रब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा खुदा नहीं हूं, मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? कुरान कहता है सब ने हम जबान होकर कहा था कौलू बला, क्यों नहीं तू हमारा रब है? ये तो तमाम बनी नौ आदम से वादा वादाए लस्त की शक्ल में लिया गया था, फिर उसको उनकी फितरत में रख दिया गया था कि उस फितरत सानिया की वजह से जब अल्लाह की कायनात में निशानियां देखेंगे अल्लाह को नूरु समावाति वल अर्द की, तो अल्लाह की पहचान अंदर से एक हू उठेगी और अल्लाह की पहचान मुमकिन हो जाए। लेकिन तमाम बनी नौ आदम से वादा लेने के बाद ये वादा मजीद नबियों से लिया गया था। क्या वादा था? कि अगर कोई दूसरा रसूल तुम्हारे पास उस तालीम की तस्दीक करता हुआ आएगा जो तुमसे पहले मौजूद थी तो तुम्हें उस पर ईमान लाना होगा, उसकी मदद करनी होगी। ये इरशाद फरमाकर अल्लाह ने पूछा था क्या तुम इसका इकरार करते हो और इस पर मेरी तरफ से अहद की भारी जिम्मेदारी उठाते हो? तो उन्होंने कहा था हम इकरार करते हैं। अल्लाह ने फरमाया था अच्छा गवाह रहो, मैं भी तुम्हारे साथ गवाह हूं, इसके बाद जो अहद से फिरेगा वो फासिक है। तमाम नबियों से अहद और फिर नबियों के हवाले से उनकी उम्मतों से अहद था कि नबी के बाद जब अगला नबी आएगा तो उस पर ईमान भी लाएंगे, और नबी पर सिर्फ ईमान नहीं लाना लतो के साथ वाला तंसुरुन्ना हो, उनकी मदद करने का भी वादा। असल में ये यहाँ पे मक्की सूरत में इसलिए सुनाया जा रहा है कि वो मुश्रिकी वो यहूद और वो ईसाई जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ला ही नहीं रहे थे उनको वो वादाए लस्त पर उनके नबियों से किया जाने वाला अहद याद करवाया जाए कि तुम्हारे तो नबियों से भी ये अहद लिया गया था और नबियों के अहद के तवसुत से तुमसे भी अहद था कि तुम्हारे नबी के बाद या तुम्हारी इलामी किताब के बाद अगर कोई किताब या नबी आएगा तो तुम ईमान भी लाओगे और तुम उनकी मदद भी करोगे। तो गोया यहूद और ईसाइयों को उनके उस वादे को याद करा के उनकी गलत रवि कर मुतनब्बे किया गया था और ईमान की तरफ माइल किया गया। अब क्या ये लोग अल्लाह की इताअत का तरीका छोड़कर कोई और तरीका चाहते हैं? हालांकि आसमान और जमीन की सारी चीजें चारों ना चार अल्लाह ही की ताबे और मुस्लिम है, उसी की तरफ सबको पलटना है। इनसे कहो हम अल्लाह को मानते हैं, उस तालीम को मानते हैं जो हम पर नाजिल की गई, उन तालीमात को भी मानते हैं जो इब्राहिम इस्माइल इसहाक याकूब और औलादे याकूब अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई, और उन हदायात पर भी ईमान लाते हैं जो मूसा ईसा अलैहिस्सलाम और दूसरे पैगम्बरों को उनके रब की तरफ से दी गई। और हम कैसे ईमान लाते हैं? जैसे मैंने कल आपको बताया था ला नुफरिकु बैना अहदिम मिनहुम, हम किसी नबी में किसी इमाम में कोई फर्क नहीं करते, वनहनु लहु मुस्लिमून, और हम मुस्लिम हैं। इस फरमाबरदारी इस्लाम के सिवा कोई शख्स कोई और तरीका कोई फिरका कोई धड़ा कोई मसलक लेकर आएगा तो उसका वो तरीका हरगिज कबूल नहीं किया जाएगा और वो आखिरत में नाकाम और नामुराद होगा। अल्लाह हमें नहनु लहु मुस्लिमून कहने, इसी पर जमने, इसी का शुक्र करने, इसी में इस्तकामत करने और इसी पर मौत तक डटने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह फिरका वारियत से बचने, फिरका वारियत के उन शोलों को बुझाने में अपना किरदार अदा करने वाला बना।
कैसे हो सकता है? अल्लाह उन लोगों को हदायत बख्शे जिन्होंने नेमत ईमान पा लेने के बाद कुफर किया, हालांकि वो खुद इस बात पर गवाही दे चुके हैं कि रसूल हक पर है और उनके पास रोशन निशानियां भी आ चुकी हैं। अल्लाह जालिमों को तो हदायत नहीं दिया करता, उनके जुल्म का सही बदला तो यही है कि उन पर अल्लाह और फरिश्तों और तमाम इंसानों की फिटकार है। इसी हालत में वो हमेशा रहेंगे, ना उनकी सजा में कमी होगी और ना मोहलत दी जाएगी। अलबत्ता वो लोग बच जाएंगे जो इसके बाद तौबा कर लें। अल्लाहुम्मा जा من التوابين وجعلني من المتطهرين, लेकिन सिर्फ तौबा नहीं, तौबा के बाद क्या करें? नोके ज़बान से तौबा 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 अस्तगफिरुल्लाह, नहीं और क्या करें? अपने तर्ज अमल की इस्लाह भी कर लें, तो फिर उनके लिए अल्लाह बख्शने वाला और रहम करने वाला है। मगर जिन लोगों ने ईमान लाने के बाद कुफर इख्तियार किया, फिर कुफर में बढ़ते गए, तो उनकी तौबा तो कभी कबूल नहीं होगी। ऐसे लोग तो पक्के गुमराह हैं। यकीन रखो, जिन लोगों ने कुफर इख्तियार किया और कुफर ही की हालत में जान दी, उनमें से कोई अगर अपने आप को सजा से बचाने के लिए रूए भर जमीन का भी सोना फिदिये में देगा ना, तो उसे कबूल नहीं किया जाएगा। ऐसे लोगों के लिए दर्दनाक सजा तैयार है और वो अपना कोई मददगार नहीं पाएंगे। सूरह अल इमरान में अब चौथे सिपारे की पहली आयत, दसवें रकू की आयत नंबर 91 एक बहुत खूबसूरत पैगाम दे रही है। ला तलालुल बिर्रा हत्ता तुन्फिकु मिम्मा तुहिब्बून, लन तनालू, हरगिज नहीं, श्योर शॉट, डेफिनेटली तुम नहीं पहुंच सकते किसको? अल बिर्रा, बिर नेकी को। आयत अल बिर में मैंने आपको बताया था बिर कहते हैं नेकी को, लेकिन बिर छोटी मोटी नेकियों को नहीं, वसी एक्सटेंसिव वाइड स्प्रेड लेवल पर की जाने वाली नेकियां बिर हैं। अल्लाह सुबहाना ताला कह रहे हैं तुम बिर के पैमाने पर सिर्फ तभी पहुंच सकते हो जब तुम खर्च करो किस में से? वो चीजें जो तुम्हें महबूब है, वो चीजें जिनकी मोहब्बत तुम्हारे, वो जैसे हुब्बु शहावात अभी बताई गई थी, वो चीजें जिनकी मोहब्बत तुम्हारे दिलों में रची बसी गड़ी हुई है ना, जब वो चीजें तुम खर्च करोगे ना, फिर ही तुम नेकी के पैमाने पर पूरे उतर सकते हो। अल्लाह यही कह रहा है, नेक बनने आए हो, कुरान पढ़ रहे हो, कुरान की महफिल में बैठे हो, कुरान को समझ सुन सीख रहे हो, नेक बनने आए हो, नेकोकारों में से एक बनने आए हो। तुम छोटी मोटी नेकियां तो शायद कर लोगे, लेकिन अगर वसी पैमाने पर, एक्सटेंसिव लेवल पर, वाइड स्प्रेड लेवल पर नेकी करना चाहते हो, तो फिर क्या जरूरी है? तुम्हें अपनी महबूब चीजों को लिल्ला फिल्ला खर्च करना होगा। इन्फाक फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में खर्च करना और नेकी की तौफीक का आपस में बड़ा गहरा चोली दामन का साथ, क्या है ये ताल्लुक? असल में बड़ी सिंपल सी बात है, जब कोई शख्स अल्लाह की राह में माल खर्च करता है तो जाहिरतन तो उसको भी और देखने वाले को भी यही लगता है कि उसका हाथ उसकी जेब में, उसके वॉलेट में, उसकी तिजोरी में जो हाथ पड़ता है, वो हाथ उस तिजोरी में से माल निकालता है और माल घट जाता है। लेकिन ये बात जहन नशीन कर लीजिए कि जब खर्च करने वाला हाथ तिजोरी और जेब में से माल निकाल रहा होता है तो जाहिरतन उस माल के साथ साथ असलन दिल में से माल की मोहब्बत भी निकल रही होती है। तिजोरी में से माल निकलता है तो दिल में से माल की मोहब्बत निकलती है, उधर माल घटता है तो उधर दिल में माल की मोहब्बत, इन्नहु लहुब्बिल खैरी लशदीद, जो है वो माल की मोहब्बत घट जाती है। और जब माल की मोहब्बत घट जाती है इन्फाक के बाद, तो फिर माल की मोहब्बत और लास्ट ऑफ मनी के जो गंदे जज्बे हैं, हिरस, हवस, तमा, लालच, बुखल, खुदगर्जी, सेल्फिशनेस, वो गंदे जज्बे भी निकल जाते। जब वो गंदे जज्बों का इखराज होता है और खरूज होता है, तो फिर दिल निस्बतन खाली और हल्का फुल्का हो जाता है। और आपको पता है जब कोई जगह खाली होती है, वैक्यूम बनता है, तो फिर दूसरी चीजें आती हैं। अब दिल में से जब ये गंदे जज्बे इन्फाक के बाद खाली होते हैं और निकलते हैं, तो फिर दिल खाली होता है, उसमें फिर अल्लाह की, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत आती है, दिल में तकवा आता है, दिल में शुक्र और तवक्कुल आता है, दिल में फिक्र आखरत के जज्बात बढ़ते हैं। और जब दिल में अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत आती है ना, तो फिर ही, और तकवा और फिक्र आखरत आती है ना, तो फिर नेकियों के रास्ते पर चलना आसान होता है। तो ये है वो ताल्लुक जो इन्फाक फी सबीलिल्लाह का और बिर और नेकी की तौफीक का है।
अल्लाह ने बड़ी कैटेगोरिकली कह दिया कि अगर तुम नेक बनना चाहते हो और वसी लेवल पर नेकियां करना चाहते हो तो अपनी महबूब चीजें, सिर्फ चीजें ही नहीं, सिर्फ खर्च ही नहीं, उन चीजों को खर्च करो जो तुम्हारी दिल पसंद है। और मैं आपको बताऊं कि जब कोई कुरान की आयत नाजिल होती थी ना, तो सहाबा इकराम जो है ना, वो सुम्मुम बुकमुम उम्मियुम नहीं, वो तो रिएक्ट करते थे, वो तो रिस्पॉन्ड करते थे और आयत पे पहले अपना मुहासबा करते थे। पहले ये देखते थे आयत मुझे मैसेज क्या दे रही है, पैगाम क्या दे रही है, असूल क्या बता रही है, एंड देन अपना मुहासबा करते थे, वेयर डू आई स्टैंड, मैं क्या कर रहा हूं। अब जब ये आयत आई और ये जो रवैया है ना सहाबा इकराम का, वो मुतहर्रिक रवैया, कुरान को सुनने के बाद उस पर बहरे होकर नहीं गिनना और मुतहर्रिक रवैया, ये उनकी असल अमल की इस्लाह का जरिया बना था। वो जो इलामा इकबाल ने फरमाया ना, तुम्हें अपने आबा से निस्बत हो नहीं सकती, तुम साबित, वो सही आ रहा, वो तो हरकत करते थे, वो तो मुतहर्रिक थे। अब जब आयत नाजिल हुई कि तुम तो नेक नहीं बन सकते, तो सहाबा इकराम तो नेक बनना उनकी जिंदगी का एम्बिशन, उनकी जिंदगी का मकसद ही यह था कि हम नेकोकारों में शामिल हो जाए। उन्होंने जब मुहासबा किया तो उन्होंने अपनी महबूब चीजों का मुहासबा करना शुरू कर दिया, और कैसे कैसे उन्होंने महबूब चीजें खर्च की। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला का पता चलता है कि उनकी एक लौंडी थी जो उनको बहुत पसंद थी, बड़ी खिदमत गुजार, फरमा बरदार, बड़ी अच्छी लौंडी थी, उन्होंने उसको अल्लाह के लिए आजाद कर दिया। हजरत जैद बिन हारिस और हजरत उसामा बिन जैद का एक घोड़ा था, और आपको पता है जो पालतू जानवर बड़े प्यारे और बड़े महबूब होते हैं ना, उनका हम कई दफा नाम रख लेते हैं, उनको इतना महबूब था कि उसका नाम उन्होंने सल रखा हुआ था। तो जब ये आयत नाज़िल हुई तो उन्होंने सल को फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में उनको वक्फ कर दिया। फिर हमें एक सहाबी हजरत अबू तलहा, हजरत अबू तलहा बिन जैद अंसारी, इनका वाकया मैं और भी बहुत सुनाऊंगी, इनकी और इनकी जौजा मोहतरमा हजरत उम्मे सुलैम के वाकया। तो हजरत अबू तलहा बुखारी में आता है कि जब ये आयत नाजिल हुई तो उन्होंने सोचा कि मेरी महबूब चीज कौन सी है, और जब उन्होंने अपनी महबूब चीज देखी तो उनको उनका एक बाग था, बीरहा का बाग, और लेट मी टेल यू व्हाट, ये बाग जो था ना, ये सेंटर ऑफ मदीना में, हार्ट ऑफ मदीना में था, और उसके सेंटर में एक कुआं था जिसका पानी बहुत ठंडा मीठा था और खजूरें भी थी। और असल बाग की जो खास सिफत ये थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बाग में बहुत दफा आते थे और इसका कुएं का पानी और इसकी खजूरें खाते थे और बहुत दफा यहां क्याम करते। अब ये कितना स्पेशल बाग था, कितना खास बाग था, और ये उनको बहुत महबूब था, लेकिन नेक बनने का शौक और बिर की तौफीक, ये इन लोगों की जिंदगी की बहुत बड़ी आरजू थी। इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अपना बाग जो है वो सदका कर दिया। तो ये वो बीरहा का बाग, ये सहाबा इकराम में, अल्लाह सुभान ताला मुझे और आपको भी ये पैगाम दे रहा है कि अगर कुरान को पढ़ने के बाद नेकी करने की ख्वाहिश आ रही है, नेकोकारों की सफ और सवालहीन की सफ में शामिल होना चाहते हो, तो फिर क्या करो, नेकी की तौफीक के लिए जो चीजें तुम्हें बड़ी महबूब है उनको अल्लाह की राह में खर्च करो। कौन कौन सी चीजें महबूब होती हैं? हमारा वक्त, हमारी सलाहियतें, हमारा माल, हमारी सवारियां, हमारे घर, और मेरा ख्याल एक बहुत महबूब चीज क्या होती है, औलाद। वो एक सहाबिया का वाक्य, इंशाल्लाह शायद आगे भी कहीं आएगा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गज़वाए तबूक पर, इस आयत के बाद तो नहीं है, गज़वाए तबूक में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब जिहाद को फरीजा ऐन करार दिया था और जौक दर जौक लोग अपना नाम वो जिहाद की लिस्ट में लिखाने के लिए आ रहे थे, तो एक सहाबिया आई थी, उन्होंने अपना छोटा सा एक शीरखार बच्चा, दूध पीता बच्चा पकड़ा हुआ था, और उन्होंने उस बच्चे को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत के लिए मुजाहिद के तौर पर पेश किया। तो सहाबा इकराम ने फरमाया कि या रसूल, हमारी बहन, ये तेरा छोटा सा बच्चा हम इसको कहाँ संभालेंगे, और हम इस जिहाद के लश्कर में इसका क्या ख्याल रखेंगे, और ये हमारे लिए क्या काम करेगा। तो इस माँ ने अपने छोटे से बच्चे को जो पेश किया था, उस माँ ने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने जिहाद के लिए मर्दों को जिहाद के लिए कहा है, मेरे घर में कोई काबिले जंग मर्द नहीं रहा। अल्लाहु अकबर, मेरे घर में कोई जिहाद के काबिल मर्द नहीं रहा। यानी अब ये अकेला वाकिद बच्चा बेटा था जो इसके बुढ़ापे की टेक, इसके दिल की आरजू, इसके जिंदगी का सहारा, कोई काबिले जंग मर्द ही नहीं रहा, मैं इसको ले आई हूं। और या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं ये दावा तो कर ही नहीं सकती कि इसकी ननी ननी कमजोर बाजू आपके खिलाफ कोई तलवार कोई ढाल उठाएंगी, आपके जिस्म की कोई हिफाजत करेंगी, लेकिन बस मैं एक दरखास्त कर सकती हूँ, मैं एक दरखास्त कर सकती हूँ कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुश्मन का एक तीर जब आपके जिस्म अक्दस की तरफ आएगा तो मेरे बच्चे के जिस्म को उस तीर के खिलाफ ढाल बना लीजिएगा। ये मिम्मा तो खैबून था, अपनी दिल पसंद चीजें जब ये अल्लाह के लिए लिल्ला फिल्ला पेश कर देते थे
तो इनके लिए नेकी के रास्ते पर इस्तकामत और उस पे साबित कदमी भी मुमकिन हो जाती थी। अल्लाह सुभाना ताला हमें भी जन्नत के हसूल के लिए, नेकी के रास्ते पर तौफीक के लिए अपने तन मन धन, अपने औकात, अपनी सलाहियतें और अपनी औलादें पेश करने की तौफीक अता फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नक अंतस समीउल अलीम। खाने की ये सारी चीज़ें जो शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हलाल हैं, बनी इसराइल के लिए भी हलाल थी। असल में जब बात ये हुई ना कि बनी इसराइल को कहा गया कि हमारा और तुम्हारा दीन तो कॉमन है, तुम ईमान ले आओ, हमारे दीन की तरफ आ जाओ और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को कबूल करो, हमारे तो बहुत से कॉमन पॉइंट्स हैं और कि हम अल्लाह को, रसूल को, आखरत को, सबको मानते हैं, हमारे तो अकायद बहुत से कॉमन है, तो दे वांटेड टू बी एंड दे टेंड टू बी डिफर करना उनकी टेंडेंसी थी। तो उन्होंने कहा कि तुम कहते हो कि हमारे और तुम्हारे तो दीन ही कॉमन है, हमारे और तुम्हारे तो दीन के हिल्लत और हुरमत के और खाने पीने के अहकामात ही बहुत फ़र्क है। तो अल्लाह ने उसका तसव्वुर बताया। असल में इनके अहकामात फ़र्क इसलिए हो गए थे कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, जिनका लकब इसराइल था, उन्होंने या तो अपनी फितरी डिसलाइक की वजह से, अपनी फितरी कराहत नापसंदीदगी की वजह से, और यहाँ कहते हैं कि अरकुन निसा वो गाउट वगैरह की कोई प्रॉब्लम थी, उसकी वजह से उन्होंने कुछ खास चीज़ों को जैसे खरगोश का गोश्त वगैरह है, इसको खाना छोड़ दिया था और इसको सुन्नत समझ के बनी इसराइल ने अपने पर अडॉप्ट कर लिया। तो उसका तस्करा किया जा रहा है कि खाने की ये सारी चीज़ें जो शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हलाल है ना, वो बनी इसराइल के लिए भी हलाल थी। अलबत्ता बाज़ चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें तौरात के नाजिल किए जाने से पहले इसराइल, कौन, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने खुद अपने ऊपर हराम किया था। उनसे कहो अगर तुम अपने इतराज़ में सच्चे हो तो लाओ तौरात और पेश करो उसकी कोई इबारत। इसके बाद भी जो लोग अपनी झूठी घड़ी हुई बातें अल्लाह की तरफ मनसूब करते हैं वो ही ज़ालिम है। कहो अल्लाह ने जो कुछ फरमाया है सच फरमाया है। तुम यकसू होकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पैरवी करो और इब्राहिम शिर्क करने वालों में से नहीं थे। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की रुदाद आए तो वो घर जो उन्होंने बनाया, व इज़ यरफ़ इब्राहिम अल-क़वायदा मिन अल-बैती व इस्माइला, उसका तस्करा, बेशक सबसे पहली इबादतगाह जो इंसानों के लिए तामीर हुई वो क्या है, वो मक्का की इमारत। मैंने आपको कल भी बताया था कि सबसे पहली इमारत, इसका नाम भी इसी हवाले से है, आप का मतलब है उभार, जमीन की सतह पर, रूए जमीन और ग्लोब पर उभरने वाली पहली इमारत और उसका उभार खाना काबा था। दोहरा लीजिए, मैंने आपको बताया था कि खाना काबा की इमारत को अल्लाह के हुक्म से 10 दफा तामीर किया गया। पहले बैतुल मामूर के नीचे फरिश्तों ने बुनियाद रखी थी, फिर हजरत आदम अलैहि सलाम ने, फिर शीश अलैहि सलाम ने, फिर ज़बीउल्लाह खलीलुल्लाह ने, फिर उसके बाद कौम अमालका, कबीला जुरहम, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एंसेस्टर्स कुसा बिन कलाब ने, और फिर हयात तैयबा में नबूवत से पहले मुशरिकीन मक्का ने, और फिर आपकी वफात के बाद हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर और हजाज बिन यूसुफ ने। 10 दफा इसकी तामीर हुई। उसके बाद तौसी का सिलसिला जो है वो खादमैन, हरमैन, शरीफैन जो है वो अब तक जारी रखे हुए हैं, लेकिन तामीर, हरम की तामीर अलबत्ता उसके बाद नहीं हुई। अल्लाह फरमा रहा है कि इसको खैर और बरकत दी गई है और तमाम जहान वालों के लिए मरकज़े हदायत बनाया गया है। इसमें खुली भी निशानियां हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का मकाम इबादत है और इसका हाल यह है कि जो इसमें दाखिल हो गया वो अमन में आ गया। अल्लाह कह रहे हैं कि इसमें बहुत से मोजज़ात हैं। हरम के मोजज़ात क्या हैं? हरम का पहला मोजज़ा इसकी खैर और बरकत। वाकई हरम और हरम की हदूद के अंदर कितनी बरकत, और ये बरकत ही तो है कि हर साल आप देखते हैं कि आज़मीन उम्रा, आज़मीन हज की तादाद में बढ़ोतरी और बरकत आती चली जा रही है, और तादाद उम्रे और हज के लोगों की हर साल पिछले के तादाद से ज्यादा है, लेकिन उसके बावजूद वहां पर आप देखें कि रिस्क में, खुराक में, पानी में, रिहायशों में, सवारियों में इतनी बरकत आती जाती है कि फिर भी किसी चीज में कोई कमी नहीं होती। बढ़ती हुई तादाद के बावजूद सारा कुछ पूरा हो जाता, ये वहां की बरकत ही तो है। लाखों करोड़ों की शक्ल में लोग हाजिर होते हैं और कॉन्टिन्यूसली उनकी तादाद बढ़ रही है, लेकिन ना खाना कम होता है, ना पानी कम होता है, ना सवारियां थोड़ी पड़ती है, ना रिहायशें कम पड़ती है। ये वहां की बरकत है और उसका मोजज़ा है।
और फिर अगर आप देखें तो वहां जो लोग जाते हैं उनके औकात में कितनी बरकत, औकात में बरकत, सलाहियतों में बरकत। यहां बैठकर क्या हम उतनी इबादत कर सकते हैं? वहां काम भी खुद करने, कपड़े भी खुद धोने, खाना भी खुद लाना, कितनी मुशक्कत अपने घर से दूर, यहाँ की सहूलियतों से दूर, यहाँ की सारी जो मुआवनतें और हेल्प्स हमारे हैं उनसे महरूम, लेकिन वहां पर कुरान भी पढ़ लेते हैं, इबादत भी कर लेते हैं, तहज्जुद भी पढ़ लेते हैं, तवाफ भी कर लेते हैं। ये वक्त की बरकत है वहां की। फिर अगला मोजा कि अल्लाह सुभाना ताला फरमा रहे वह हुदल आलमीन। ये खाना काबा की इमारत का अगला बड़ा मोजा है कि ये हदायत का जरिया है, ये हदायत का जरिया है। एक इमारत, एक सिंपल सी काले स्याह पत्थरों से बनी हुई एक सिंपल इमारत, कोई बहुत बड़ी कोई आर्किटेक्चर परफॉर्मेंस भी नहीं है, सिंपल सी काले पत्थरों से बनी हुई इमारत है, लेकिन एक सचश्मा हदायत है। कितनी सेंचुरी से कयामत तक ये हदायत का जरिया है। काले स्याह दिल वाले जियाकार, गुनाहगार, कातिल, जानी, डाकू, चोर, लुटेरे, गुनाहगार स्याह दिल लेकर आते हैं, इसको देखते हैं तो दिलों की नगरी बदल जाती है, दुनिया बदल जाती है, सोचें बदल जाती हैं। ज़ियाकार गुनाहगार सेन में बैठे हैं, इस इमारत को देख रहे और रो रहे अपने गुनाहों की बख्शिश। कभी किसी इमारत के साथ ऐसा ताल्लुक हुआ? कभी कोई इमारत दुनिया में ऐसी है जो गुनाहगारों के दिल ऐसे बदलती है, उनकी सोचें ऐसे बदलती है? कैसा दिल लेके जाते हैं और कैसा ईमान लेके वापस पलटते हैं? ये खाना काबा का मोजज़ा है कि ईमान से भर देती है दिल को, गुमराहों को हदायत देती है, बेनमाजियों को नमाजी बना देती है, सजदे से महरूमों को सजदे की तौफीक दे देती है और उसमें इस्तकामत दे देती है। ये मरकज़े हदायत है। और फिर मकाम इब्राहिम, मकाम इब्राहिम बसाते खुद कितना बड़ा मौजज़ा है। उस दिन भी इस पर बात हुई कि अल्लाह ने फरमाया वत्तखज़ू मकाम इब्राहिम मुसल्ला। कितना बड़ा मौजज़ा कि ये पत्थर आसमान से उतारा गया और मौजज़ाना ऊपर भी होता था, घूमता भी था, और बाप बेटे ने मिलकर हरम बनाया, और इतना सख्त पत्थर के कितने साल साल कितनी सदियों के साथ ये ना टूटा है ना कुछ है, लेकिन उस पत्थर के ऊपर मौजज़ाना तरीके से इतना लंबा सा हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वो नक्शे पा, ये बजाते खुद कितना बड़ा मौजज़ा है। और फिर अल्लाह ने कहा मन दखलहु काना आमना, वहां का अमन, हरम का अमन, हरम के हदूदो इर्द गिर्द का अमन, वहां की बस्ती का अमन। एक बच्ची आप देखें कि पूरे रूए जमीन पर अमन की ये रुदाद और ये नमूना नहीं मिलता। एक बच्ची, जवान कमारी बाकरा बच्ची, तन तना आधी रात को उठती है, अकेली अपने अपने होटल अपने अपार्टमेंट से निकलती है, हरम में जाती है, वहां पे तवाफ करती है, अकेली वापस आ जाती है। ना खौफ है, ना खतरा है, ना इज्जत को, ना आबरू को किसी दुनिया की जमीन के ऊपर है। ये अमन है, ये मोजज़ा है, और ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ है। और फिर मोजज़ा हरम का एक बहुत बड़ा मोजज़ा वो चाहे जमजम है, वो आब जमजम है, जो कितना बड़ा मोजज़ा। आब जमजम कितना बड़ा मोजज़ा है, कैसा बड़ा मोजज़ा। जैसे ये चश्मा निकला, वो दो छोटी छोटी कमजोर सी नहीव सी एक भूखे प्यासे शीर खार बच्चे की पाँव की एड़ियां संगलाक जमीन पर रगड़ी गई और वो पानी का चश्मा जारी हो गया। जैसे ये चश्मा निकला था वो मोजज़ा है, और फिर ये निकलना और ये चश्मा जारी है, जारी है, जारी है, जारी है, 1400 साल से बैर है, बैर है, लको तक सहरा है, दूर दूर तक पानी का कोई कोई कतरा नहीं है, ना नहर है, ना कोई दरिया है, ना कोई समुंदर है, जेरे जमीन पानी है तो गहर है, लेकिन ये चश्मा तब से फूटा और वो बह रहे और इतना पानी है, इतना पानी है कि मक्का से मदीना ले गए, मदीना से जद्दा ले गए, वहां से लोग कैन भर भर के लाते हैं, सारी दुनिया में लेकर जाते हैं। मौजज़ा नहीं है ये चश्मा है कि रुकने को ही नहीं आता, कि जारी है ये चश्मा। वो आले सऊद ने इसकी इन्वेस्टिगेशन और रिसर्च की कि ये कहां से आ रहा है पानी, इतना पानी आ कहां से रहा है अल्लाह के करम के साथ। वो जो इंजीनियर जो तहकीकी टीम में था उसने बताया कि चाहे जमजम जो है वो 14-15 फुट का तकरीबन उसका हौज है, वो जो कुआं है ना चाहे जमजम, उसने कहा कि 14 फुट और 15 फुट उसका साइज है और गहरा है, और कहते हैं कि उसकी जो साइड है ना उसके ऊपर पत्थर की दीवार है और उसकी जमीन के ऊपर मट्टी के ऊपर ना छोटे छोटे पेबल्स और संग्रेजे पड़े हुए हैं। और उसने कहा कि जो पानी की तय है ना इस कुएं के अंदर वो तकरीबन 4-5 फुट है, कि एक एडल्ट मर्द जब खड़ा होता है ना तो उसके तकरीबन सीने
महीने तक पानी आ जाता है। और वो कहते हैं कि हमने क्या किया कि इसके अंदर वो पंप्स मोटर्स के साथ लगे हुए, और कहते हैं कि जितने पंप्स इसमें है ना उससे हमने डबल कर दिए, और सारे के सारे पंप्स को हमने फुल थ्रॉटल डबल स्पीड के ऊपर चला दिया और पानी उसमें से पंप आउट होने लगा। और कहते लगे बताते हैं कि वो कितने घंटे वो मोटर्स और वो पंप्स चलती रही, फुल स्पीड पे चलती रही, लेकिन कितने घंटों के बावजूद पानी की सतह में सिर्फ एक आध इंच का फर्क पड़ा। कहां से आ रहा है पानी, किधर से आ रहा है ये पानी, ये मुजजा है। और चाहे जमजम का ये पानी बजाते खुद एक मुजजा है, ये भूख भी मिटाता है, ये प्यास भी मिटाता है, इसमें मादनियात भी बेहतरीन है, इसमें शिफा भी बेहतरीन है। और फिर ये कि इसका एक छोटा सा बोतल का ढकना पूरे बर्तन में डाल दिया जाए तो वो सारे पानी के अंदर वो सिफात आ जाती है। साल साल भी पड़ा रहे, थोड़ा सा पानी हमारी बोतों में पड़ा रहता तो सरांड आ जाती है, स्मेल आ जाती है, मशरूबात खराब हो जाते हैं। ये साल साल भी पड़ा रहता है, ना इसमें सरांड आती है, ना इसमें स्मेल आती है, ना ये प्यूट्रीफाई होता है, ना ये कंटेमिनेट होता है। अल्लाह सुबहाना ताला ने इसकी सफाई के लिए आज साइंटिस्ट पूरी कोशिश करते हैं, हम अपने पानियों की प्योरिफिकेशन के लिए क्लोरीन डालते हैं, साइंटिस्ट चाह रहे हैं कि हम पानियों को करें वो बेहतर है, कोई केमिस्ट कोई फिजिस्ट कर नहीं सका। मेरा रब अपने चाहे जमजम को फ्लोरिनेशन के जरिए पाक किए हुए, फ्लोरिनेशन के जरिए जो है वो साफ किए हुए। इसी वजह से आम कुओं के ऊपर जो है वो फंगस ग्रो कर जाती है, एल्गा और पपूंदी वगैरह लग जाती है, चाहे जमजम इसकी फ्लोरिनेशन की वजह से कुछ भी ऐसा मामला नहीं। ये मोजज़ा है, ये मोजज़ा है, हरम की निशानियों में से एक है। और फिर हरम की वो सबसे बड़ी निशानी, वो सबसे बड़ी हरम की निशानी कि लोगों को एक दफा नहीं, दो दफा नहीं, बीसवीं दफा भी जब हरम की तरफ पैमान मुलाकात की दावत आती है, मौका मिलता है, सर के बल चल के जाने को सब तैयार। दुनिया में कोई इमारत ऐसी नहीं, आपको कोई एक दफा कहेगा, कोई दो दफा कहेगा, चलो आओ ताजमहल देख के आते हैं, आईफिल टावर देख के आते हैं, हम फला चीज देख के आते हैं, सेवन वंडर्स ऑफ द वर्ल्ड, कोई एक दफा देखेगा, दो दफा देखेगा, तीसरी दफा कोई देखने को कहेगा तो कहेगा मैं देख आई हूं, मैंने क्या करना है बार बार जाके, आई बीन देयर डन दैट। लेकिन हरम, बीन देयर आई वॉन्ट टू कीप ऑन बींग देयर, मेरा दिल है मैं बार बार जाती रहूं, ये हरम है, बार बार जाने पे दिल करता है। हर दफा जाते हैं तो पहली नजर के ऊपर कोई इमारत है, कोई इमारत इस रूए जमीन पर है, तो मैं चैलेंज करके कहती हूं बता दीजिए कोई इमारत है कि जिसको निगाह डाले, पहली निगाह डाले दुआ कबूल होती है, दिल की धड़कन रुक जाती है। कोई इमारत है कि जिसके सहन में शिदाई बैठे हुए हैं और उसको तक रहे हैं और बस तक रहे हैं और बस तकना ही इबादत है। कोई इमारत है कि जिसके शिदाई उस पर चक्कर लगा रहे हैं और चक्कर लगा रहे हैं और शिदाइयों की तरह घूमते ही जा रहे हैं, ऐसे लगता है एक सेंट्रीपिटल फोर्स है जो इनको खींचती चली जा रही, ये मकनातीसियत है। और कोई इमारत दुनिया की ऐसी है कि यहां से वापस आने वाले उल्टे पांव पलट के आ ही नहीं सकते हैं, है ना, उसके तरफ कमर करके वापस पलट ही नहीं रहा। कोई दुनिया की इमारत है, ये वाहिद इमारत है, ये वाहिद इमारत है दुनिया की इस रूए जमीन पर, किसको छोड़ के जाने वाले जब पलट रहे होते हैं तो वापस कमर करके नहीं, उल्टे पांव चलते हैं, झांक झांक के देखते हैं, हरम आंखों से ओझल हो जाते हैं तो दिल की धड़कन रुक जाती है, आंखों से आंसुओं की झड़ी जारी हो जाती है। कभी किसी इमारत को किसी ने रोते हुए भी छोड़ा, ये हरम है और ये उसके मोजज़ात। अल्लाह हम में से जो जो हरम में पहुंचे हमारी इबादत को कबूल कर लेना, हमारी हाजरियों को कबूल कर लेना, हमारे एक एक लम्हे को, हमारी इबादतों को, हमारी दुआओं को कबूल करना और उन हाजरियों को हमारी इबादत और हमारी इस्लाह का जरिया बनाना। और अल्लाह सुबहाना ताला जो इस महफिल इस हरम की हाजरी के लिए तड़प रहे, अल्लाह उनको भी मेहमान नवाजी और उसके परवाने अता फरमाना। कहो अहले किताब, तुम क्यों अल्लाह की बातें मानने से इनकार करते हो, जो हरकतें तुम कर रहे हो अल्लाह सब कुछ देख रहा है। कहो अहले किताब, तुम्हारी क्या रविश है, जो अल्लाह की बात मानता है उसे भी तुम अल्लाह के रास्ते रोकते हो और चाहते हो कि टेढ़ी राह चले, हालांकि तुम खुद उसके राह रास्त पर होने के गवाह हो, तुम्हारी हरकतों से अल्लाह गाफिल नहीं है। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अगर तुमने इन अहले किताब में से गरों की बात मानी तो ये तुम्हें ईमान से फिर कुफर की तरफ फेर ले जाएंगे। तुम्हारे लिए कुफर की तरफ जाने का अब क्या मौका है जब तुम्हें अल्लाह की आयात सुनाई जा रही है, कुरान मुझसे और आपसे मुखातिब है। अब तुम अल्लाह के अहकामात का इनकार कर कैसे सकते हो, मुझे और आपको
कुरान की आयात सुनाई जा रही हैं और तुम्हारे दरमियान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद है। हमारे दौरे कुरान में हदीस, सुन्नत, सीरत, उस्वा के वाकयात मौजूद हैं। जो अल्लाह का दामन मजबूती से थामेगा वो जरूर राह रास्त पा लेगा। अल्लाह सुभाना ताला हमें कुरान और हदीस को मजबूती से थामने और राह रास्त और सरात मुस्तकीम पर जमने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह जो कुरान तेरी तौफीक से हम पढ़ते हैं, तूने हमें सुनने सुनाने, पढ़ने पढ़ाने, सीखने सिखाने के लिए चुन लिया। अल्लाह सुभाना ताला हमें इसमें इस्तकामत अता फरमा। अल्लाह हमारी नशिस्तों को हमारे ईमान में इजाफे का ज़रिया बना। अल्लाह इनको हमारे अमल में इस्लाह का ज़रिया बना। अल्लाह हमें इस ताल्लुक में इस्तकामत अता फरमा। अल्लाह मरते दम तक ताल्लुक बिल कुरान में इस्तकामत अता फरमाना। अल्लाह ज़िंदगी का कोई दिन इस कुरान से दूरी और महरूमी का ना आए। अल्लाह मौत आए इस हाल में आए कि कुरान हाथ में हो। अल्लाह मौत आए इस कैफियत में आए कि सर सजदे में हो। अल्लाह मौत आए इस हालत में आए कि कलमा ज़बान पे हो। अल्लाहुम्मा आइनी अला गमरातिल मौत व सकरातिल मौत। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बाद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين।